constitutional provisions related to citizenship. Please write under it. Under part 2, under part 2nd, Roman number, huh? Under part 2, that is, under part 2nd of the Indian Constitution, provisions related to citizenship. Provisions related to citizenship have been provided for. So let's stop. Under articles 5. Under articles 5, TO2, article 11, these provisions are specified. Now we will go article wise, you know, for few articles, and then we will just write a summary. Please write. Article 5 provides for the citizenship. Article 5 provides for the citizenship at the commencement of the constitution. Provides for citizenship at the commencement of the constitution. Full stop. It has stated that every person who at the commencement of this constitution happens to be holding domicile मूल निवास स्थान प्रमाण पत्र happens to be holding domicile in the territory of India, who has been either born in the territory of India or whose parents were born in the territory of India or who has been a resident in the territory of India for last 5 years shall be seen as citizen of India. Full stop. Please come. See,
Earlier, we were not dealing in this manner with these articles, but considering the prelims, for mains, it has no significance. If you ask me, for mains purpose, no significance. But for pre, yes, important. Because when a question comes with three statements or four statements and you are required to mark it, okay, then it is not that easy if you are not having the exact idea of the provisions. So, teen baatein hain isme bhai. There are three things in it. That at the commencement of the constitution, who will be considered as citizen of India? So, one is who is having the domicile in the territory of India, and ab kaise kaise domicile mila hoga? What are the three? One, has been born in India, born in the territory of India. Ab Pakistan aur India alag alag mane jayenge, that's why territory of India. Number two, who, either of whose parents, they were born in the territory of India. And number third, who for last 5 years ordinarily has been a resident of India. In sabhi ko maan liya. Ab isme beta Britishers bhi agar rukna chahte to wo ban sakte the citizen. Yes, any European who wanted to stay and was here for last 5 years was given the chance to gain citizenship of India. Theek hai, aasan tha at the commencement of the constitution. All those who were there, they were considered. Correct? Now, second will be, ab kyunki Pakistan banaya beta. So, what will be Article 6? Citizenship provisions for those who have migrated from Pakistan. Iske aane ki gunjaish bahut kam hai. In your pre also. Article 6 and 7 ideally should not be asked. Kyunki ye bahut specific the. They were related to a very time specific arrangement. In Article 5, still I find that term domicile, parents born, self, himself or herself born, still something is there which I can use later. But in Article 6, rights of the persons who have migrated from Pakistan to India, so cut-off date hogi beta ek. Similarly, Article 7, people who have migrated from India to Pakistan, and if they want to return back, unke baare mein hoga. So, ab inki koi relevance hai? Kuch nahi. To gunjaish bahut kam hai. But still, we should write them. Article 5 is important. If you ask me for prelims purpose, Article 5 is important. As they are asking questions nowadays, Article 5 is important and citizenship has been in focus because for CA 2019, now notification has been made and first batch under CA amendment rules, that has been granted, all of them have been granted citizenship of India also, right? So, theek hai, that is one. From CA 2019, they can ask you from which countries they are allowed, what are those who are allowed. Ideally, should not be asked because if I touch secular character, then because it is selective, so they will not be asking. In pre-mains, yes, question can be there. For mains, question is possible. But pre ka agar masala dekhu main yahan par, if I see what they can ask, panchwa important hai. Teen facts hai, important facts hai. Aaj bhi use hote hain, but in a different manner, wo to commencement of the constitution hai, hum bhi abhi koi na koi time period rakhte hain. So, Article 5 is cardinal principle article. Okay? Kuch states bhi isi liye beta domicile ka jo maanti hain, 5 saal maanti hain. Kuch 10 saal maanti hain, kuch 15, kuch 5 maanti hain. For this reason. Because ordinarily it was actually suggested that 5 years mool nivas sthan is sufficient to consider somebody a domicile of that territory. Like if you want to take the benefits of a state, they have various welfare policies. So what should be the time of stay there? So if I see, generally it can be a yardstick 5 years, but some states like Maharashtra, they need a longer period. They need a longer period. So state to state it can vary. Ye state to state vary kar sakta hai. Theek hai? Sir, iske liye ki iske parents India
नहीं, वो तो अलग है कंडीशन. इवन दोज हू वर बॉर्न, बच्चा लंदन में है, पढ़ रहा है, ओके, अब पेरेंट्स की डेथ हो चुकी है या पेरेंट्स कहीं और माइग्रेट कर गए, एंड द चाइल्ड वॉन्ट्स टू रिटर्न बैक टू इंडिया फ्रॉम लंदन आफ्टर स्टडींग इज लॉ और वट एवर डिग्री ही और शी हैज टेकन, तो क्या होना चाहिए उसका? सर, व्हेन यू मेक अ लॉ ना, यू ट्राई टू बी वेरी कॉम्प्रिहेंसिव, यू ट्राई टू इंक्लूड एवरी वन, दोज हू कैन बी अफेक्टेड. या तो मैं क्लियरली कह दूँ नहीं मिलेगी आपको, यू विल नॉट बी गिवन, या कहूँ मिलेगी, बीच में डाउट नहीं रहेगा. हाँ जी बेटा, रजिस्ट्रेशन बच्चे कहाँ से लगेगा, रजिस्ट्रेशन 5 साल का है बस, अगर रजिस्ट्रेशन वाली बात है तो. इट वॉज सिंपली दैट इफ यू आर देयर इट्स ओके, वेयर इज द रजिस्ट्रेशन रिक्वायर्ड. अभी अभी तो स्टेट बनी है, ओके, 15th August of 1947, कितने दिन हुए हैं, 2.5 साल, नॉट एग्जैक्टली इवन 2.5 साल, ओके, सो 2.5 years भी पास नहीं हुए हैं भाई, एंड नाउ वी आर हैविंग एट द कमेंसमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन वी आर डिसाइडिंग अपॉन, तो क्या रहेगा? तो 47 से 5 साल नहीं है, दे आर फ्रॉम द कमेंसमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 5 years, तो यानी कि 45 से 5 साल है, ओके, 1945 से हैं 5 साल. तो देखिए बेट, इट्स ओके दैट एनीवन हु वाज ट्राइंग टू थिंक ऑफ बीइंग लॉयल टू इंडिया एंड वाज वेरी क्लियर दैट आई विल स्टे इन इंडिया इररेस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट दैट देयर विल बी ईस्ट पाकिस्तान एंड वेस्ट पाकिस्तान, आई वांट टू कंटिन्यू इन इंडिया, गो अहेड, नो वरीज, यू विल बी अ सिटीजन ऑफ इंडिया. गॉट इट सर? फाइन. आर्टिकल 6 लिख लीजिए. Under Article 6, rights of citizenship of such persons have been provided for who migrated to India from Pakistan ठीक है. Now, who will be considered to be the people who have migrated to India from Pakistan and will be considered fit for citizenship of India? भाई ऐसे लोग भी आ सकते हैं, those who are in Afghanistan, okay, and then through Pakistan they migrated to India, will they be considered citizen of India? No. Subject Article 5 के provisions लगेंगे. Who was born in the undivided territory of India, either of whose parents have were born in the undivided territory of India, right, and has migrated before 19 July 1948, cut off date bhi dega, because in this case cut off date is significant, who migrated to India prior to 19 July 1948 will be eligible for citizenship of India. लिख लेते हैं इसको. Under this article, subject to the provisions of Article 5. Rights of people
who or whose either of parents were born in the undivided territory of India were given the right to citizenship of India if they migrated to India before 19 July 1948. ये कट ऑफ डेट बेटा चेक करना, वैसे मुझे यहां तक सही ध्यान है. स्टिल चेक इट, यू आर कैरिंग द कॉन्स्टिट्यूशन, प्लीज चेक इट. आर्टिकल 6. आर्टिकल 6 नीचे नीचे सेकंड में मिलेगा, इसके सेकंड पार्ट में. हाँ जी, कौन सी जलाई है? 19 थी है ना? ठीक है, बस ठीक है, इट्स ओके, रख दीजिए अब इसको. थैंक यू. सो ये भी हो गया. इफ आई सी फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ प्रिलिम्स, दम नहीं लग रहा है मुझे. व्हाई? बिकॉज इट वॉज अ स्पेसिफिक थिंग इन दोज टाइम्स. नाउ इट हैज नो रेलेवेंस टू लर्न फ्रॉम इट. So ideally UPSC should not be asking, but why we are writing? Because you can never predict what UPSC can ask. Article 1, otherwise if you ask me, Article 1 is important, Article 8 is important, 9 and 11, these are important provisions. Phir bhi aage likhte hain. Article 7, under this article rights of such persons to citizenship have been provided who migrated to Pakistan after 5th March, 1st day of March, 1 March thi wahan, yahan pe 5 nahi hai. After 1st March of 1947 and have returned or want to return to India full stop, such persons will also be eligible for citizenship as per the process of law. अब इनके लिए कानून बनेगा अलग से. As per the process of law subject to the cut-off date of 19th July 1948. Cut-off date same रहेगी. Subject to the cut-off date of 19 July 1948. इनको क्यों अलग किया भाई? Why? What is the difference between Article 6 and 7? Why the framers of the Constitution
actually treated such people as a distinct class? What's the reason? ठीक है, करेक्ट. कुछ और नहीं, ये तो नहीं है. इसके लिए अलग से कानून क्यों करोगे, क्या करोगे, बोलो. व्हाट डू वांट टू से? सिक्योरिटी, किसकी सिक्योरिटी? हाँ हाँ, शाबाश. उनकी लॉयल्टी पे जरा डाउट है मुझे, इनकी एलिजेंस और सबमिशन पे जरा डाउट है थोड़ा सा. भाग गए पहले ये, और वहाँ पे जूता पड़ा तो वापस. दिस इज नॉट डन, दीज पीपल आर नॉट ऑफ लॉयल नेचर. सो लेट अस सी हाउ दे विल बी ट्रीटेड सेपरेटली. आर यू गेटिंग माई पॉइंट? इसलिए ऐसा किया, आर्टिकल 7 अलग रखा. दैट इफ यू माइग्रेटेड, और देखिए कट ऑफ डेट उन्होंने क्या रखी है, मार्च 1 मार्च 1947 के बाद जो गए, क्योंकि अब क्या है, डिसाइड हो चुका है दैट पार्टीशन इज टेकिंग प्लेस. ठीक है, तो पार्टीशन इज टेकिंग प्लेस डिसाइड हो गया. अब जो लोग उधर गए, तो इट मींस दे वर हैविंग इनिशियल लॉयल्टी टुवर्ड्स पाकिस्तान. नाउ व्हाई दे वांट टू रिटर्न, व्हाई दे वांट टू रिटर्न? ओनली टू टेक द बेनिफिट ऑफ द प्रॉपर्टीज हियर. व्हाट यू सेड दैट इज ऑल्सो वैलिड. भाई किसी के महल थे, कुछ थे, दे वर हैविंग लॉट ऑफ प्रॉपर्टी, एस्टेट्स बहुत थी. सो वेदर द आइडिया वॉज ओनली टू बी बैक सो दैट यू कैन डिस्पोज ऑफ योर एसेट्स हियर एंड देन अगेन कैन रिटर्न बैक, ये भी हो सकता है. यही सोच के आए हूँ यार, अपनी करोड़ों की जायदाद बेच लेते हैं और फिर वापस आ जाएंगे. पाकिस्तान ने कह दिया होगा ओके, साइलेंटली विल टेक यू बैक, नो वरीज, अभी तुम इंडिया में ही रहो. मे बी, हु इज नोइंग इट. सो दैट इज वाई आर्टिकल 7 वॉज रिटन सेपरेटली फॉर सच पीपल. ठीक है, हम टोटली मना नहीं कर रहे बिकॉज वी थिंक यू माइट हैव चेंज्ड, बट अदरवाइज वी हैव स्टिल डाउट ऑन यू. ओके, दुश्मन की कैद से भी जब कोई हमारा सैनिक आता है ना वापस, तो उसका बहुत टेस्ट होते हैं, मेंटल साइकोलॉजिकल, बहुत ध्यान रखा जाता है उस पर. व्हाई? मे बी द पर्सन अंडर द प्रेशर ऑफ द अदर स्टेट हैज एक्चुअली कॉम्प्रोमाइज्ड एंड मे बी नाउ द मोल इन योर ओन ऑर्गेनाइजेशन. Who is knowing? Right? तो इसलिए उसका बहुत ज़्यादा ध्यान रखा जाता है, उसे कोई भी इंपॉर्टेंट असाइनमेंट नहीं देते हैं. दे डोंट गिव एनी इंपॉर्टेंट असाइनमेंट टू दैट पर्सन. एंड ऑल्सो ही इज नॉट अलाउड एंट्री टू वेरियस ऑफिस एंड डिपार्टमेंट्स. दो ही वॉज अ सेलिब्रेटेड सोल्जर, कुछ भी हो सकता है, बट स्टिल द रूल्स आर रूल्स, यू आर नॉट अलाउड. आपकी काउंसलिंग होगी, आपके पीछे जासूसी भी रहेगी, सब कुछ होगा आपका. सो इट इज़ नॉट डेरोगेटरी फॉर द सेलिब्रेटेड सोल्जर, इट इज़ ओनली अ सेफ्टी मेजर दैट बिकॉज यू आर अ कैप्टिव ऑफ द फॉरेन फोर्सेस, ओके, एंड दे हैव रिलीज्ड यू, तो क्या रीजन है? सो वी ट्राई टू बी डबल श्योर. सेम थिंग हमने इनके साथ भी किया होगा. एनी वे, लेट्स प्रोसीड फॉर आर्टिकल 8. ये इंपॉर्टेंट है फिर से प्री के लिए, दिस अगेन इंपॉर्टेंट फॉर प्री. आर्टिकल 8 प्रोवाइड्स फॉर राइट्स ऑफ सिटीजनशिप ऑफ सर्टेन पर्सन्स of Indian origin who have been residing
abroad. But were residents of undivided India as per Government of India Act 1935, as per provisions of Government of India Act 1935. अगर कभी भी एक क्वेश्चन उठेगा, what will be undivided India? What will be undivided India? So Government of India Act 1935 की जो टेरिटरी थी वो सारी टेरिटरी ही मानी जाएगी बस. भाई कोई लीगल डॉक्यूमेंट चाहिए ना आपको, व्हाट विल बी दैट लीगल डॉक्यूमेंट? अगर मैं कहूँ हमने आपको आर्टिकल 1, 2, 3, 4 पढ़ाए सर, इससे रिलेटेड जुड़ा हुआ है शेड्यूल फर्स्ट. शेड्यूल फर्स्ट इज द डिस्क्रिप्शन ऑफ द स्टेट्स एंड यूटीज. क्या सिग्निफिकेंस है उसका? दैट इज द सिग्निफिकेंस. इफ समवन वॉन्ट्स टू नो व्हाट इज टेरिटरी ऑफ इंडिया, सी शेड्यूल वन एंड यू विल कम टू नो what will be falling under the territory of India. That is the significance of Schedule 1. तो इसी तरह if I say undivided India, अब कोई भी चला आएगा, that undivided India will include this also. So we also said that see, this is the legal document. देखो भाई, Government of India Act 1935 में जो था उस इंडिया को मानेंगे, that is India. Okay? So as per that act, pre में ये भी पूछ सकते हैं. Again a fact. So there are two Indias now. One that we have with the commencement of the Constitution of India, and prior to it is what was considered as India under Government of India Act 1935. तो दो बातें आपकी समझ में आ गई. तो एक ज्योग्राफी का भी अच्छा क्वेश्चन बनता है प्री के लिए, एंड इवन ऑफ पॉलिटी. ये बेटा यूपीएससी, बस इतना ध्यान रखना होता और कुछ भी नहीं, एंड यू पास द एग्जाम. अदरवाइज वी टीचर्स टीच नेक्स्ट टाइम व्हेन द क्वेश्चन हैज अपीयर्ड, बट आई ऑलवेज फील इट शुड बी टॉट अर्लियर, बिकॉज वंस द क्वेश्चन हैज अपीयर्ड इट विल नेवर अपीयर अगेन. दैट्स द मैजिक ऑफ यूपीएससी. दोबारा नहीं आता 20 साल तक, आएगा भी तो नए रूप में आएगा. It will be in a new format. So that is why be ready. Important fact hai, padh to rahi hai, yaad bhi kar lete hai, what's there in it. When we are going through it, thoda sa dhyan dena hai, oh, undivided India, divided India, okay, article 5, these are the three conditions, okay, at the commencement. Bas ho gaya yaad. Article 6 and 7, main khud hi keh raha hu, koi zyada important nahi hai. Nahi aayega. फिर भी इसमें अगर कमिंसमेंट वाली बात थी अनडिवाइडेड इंडिया की, तो आपको मालूम है अनडिवाइडेड इंडिया क्या कहलाएगा, द टेरिटरी एज पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935. कोई प्रॉब्लम ही नहीं, इज दैट राइट? शैल वी प्रोसीड? ओके, प्रोसीड फर्दर. अंडर आर्टिकल 9 इट हैज बीन क्लियरली स्पेसिफाइड that country will not allow dual citizenship full stop. A citizen of India, if acquires citizenship of some other country automatically will cease, C-E-A-S-E, automatically will cease, समाप्त हो जाएगा, will cease to
exist as a citizen of India, will cease to exist as a citizen of India through, ये भी प्री के लिए इंपॉर्टेंट है, नाइन इज इंपॉर्टेंट. आठ क्यों इंपॉर्टेंट है दोबारा बता रहा हूं. नाउ ऑल्सो इफ सपोज अ चाइल्ड इज बॉर्न आउटसाइड द टेरिटरी ऑफ इंडिया, ओके, लेट्स टेक वेरियस पीपल, दे वर्क इन द काउंसुलेट्स और पीपल गो एंड वर्क आउटसाइड ऑल्सो, एंड द कपल गिव्स, इंडियन कपल who are NRIs at that point of time, they give birth to their child. Now, the child has taken birth, let's say in USA or Canada or Australia or anywhere else. What should be the status of that child? So, Article 8 provides us an idea that Parliament can make a law with specific provisions ki bhai aise logo ko register kiya ja sakta. It will be through registration. And in this case, registration will be, it will give you immediate right, provided the registration is made in that consulate within a period of 1 year of the birth. Toh wo aage humne provision banaya, Article 8 uska source tha, that even if someone is outside, if approaches the consulate, consulate means hamari embassy, high commission, that is known as consulate. So, if that is approached, okay, then also they can be given right to citizenship. Yahi hum use karte hain, kin cases mein? When a child takes birth abroad, but either of whose parents happen to be an Indian citizen, okay. So, in that case, what will happen? And the other is not an illegal migrant, wo jarur rahega. और इलीगल पर्सन इन दैट कंट्री ऑल्सो, वहां का भी रिफ्यूजी नहीं होना चाहिए वो. सो इन दैट केस व्हाट विल हैपन, यू कैन बी ग्रांटेड सिटीजनशिप प्रोवाइडेड यू हैव अप्रोच्ड विद इन 1 year ऑफ बर्थ टू दैट काउंसुलेट. नाइन्थ तो बहुत ही क्लियर है, यू एक्वायर सिटीजनशिप ऑफ सम अदर कंट्री वॉलेंट्री और इनवॉलेंट्री, योर सिटीजनशिप इज गॉन, सीज टू एग्जिस्ट. और फिर पीरियड कितना है दोबारा से, मिनिमम 7 years रजिस्ट्रेशन का, 7 साल है फिर नहीं हो सकता है. इवन फॉर वन डे इफ यू हैड सिटीजनशिप ऑफ सम अदर कंट्री एंड यू वॉन्ट टू बी सिटीजन बैक ऑफ इंडिया, इट्स नॉट पॉसिबल, 7 years इट विल टेक थ्रू. सो आर्टिकल 9 समझ में आ गया, आर्टिकल 11 लिख लीजिए, 10 करना है 10 भी कर लीजिए. आप भी कहेंगे सर यही वाली मिठाई क्यों छुड़वा रहे हो, ये भी खिला दो, ज़्यादा टेस्टी नहीं है फिर बिल्कुल, नो वन यू वांट टू टेस्ट इट प्लीज टेस्ट. आर्टिकल 10 प्रोवाइड्स फॉर द कंटिन्यूएंस ऑफ राइट्स ऑफ सिटीजनशिप, कंटिन्यूएंस ऑफ राइट्स ऑफ सिटीजनशिप की कॉन्टिन्यूटी रहेगी, ओके, वंस यू हैव बीन अकॉर्डेड विद दिस इट विल हैव कॉन्टिन्यूटी टिल द टाइम आर्टिकल 11, टिल द टाइम पार्लियामेंट अंडर द लॉ ऑफ पार्लियामेंट योर सिटीजनशिप हैज नॉट बीन प्रोवाइडेड विद एनी रेस्ट्रिक्शंस. आर्टिकल 11 लिख लीजिए, ये काम का आर्टिकल है. आर्टिकल 11 According to this article, Union Parliament happens to be, according to this article, Union Parliament happens to be the competent authority to frame laws related to citizenship
Union Parliament shall be seen as the competent authority to frame laws related to citizenship. Full stop. Laws enacted by the Parliament. Laws enacted, ENACTED. Laws enacted by the Parliament shall be seen as to be the final source of authority. In the matters of citizenship. In the matters of citizenship. ठीक है, इसलिए CAA 2019 के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा बेटा lot of protests were there, लेकिन कुछ बहुत जल्दी सुप्रीम कोर्ट भी कर नहीं पाया because Article 11 grants sweeping powers to the Parliament in regard to citizenship. अब वो बेसिक स्ट्रक्चर ही उसमें लेके अगर एंटर कर जाए तो दैट इज डिफरेंट, अदरवाइज इट इज नॉट पॉसिबल. ओके, बट दैट बेसिक स्ट्रक्चर इज ऑल्सो वेरी डिफिकल्ट. इफ आई स्पीक फ्रॉम द लीगल परस्पेक्टिव, बिकॉज दैट बेसिक स्ट्रक्चर विल अप्लाई इन कॉन्टेक्स्ट ऑफ द पीपल हु हैव बीन इन टेरिटरी ऑफ इंडिया, नॉट दोज हु आर कमिंग फ्रॉम abroad. In their cases, it is a matter of international policies that you are having. So this, all this basic structure, blah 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 blah, and especially religion thing, will apply to the people of India, or if I say to be more specific, in case of citizens of India, it will not be to others. So maybe, but we do not know. जुडिशरी कुछ भी देती है, बट ओ आई एम ऑन कैमरा, बट जुडिशरी ऑल्सो विल एक्चुअली अप्रिशिएट द लीगैलिटी आस्पेक्ट्स, दैट इज ऑलवेज वी एक्सपेक्ट फ्रॉम देम. यहाँ तक समझ में आ गया सर? ये हो गए कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजंस. अगर अपने एग्जाम के लिए ध्यान रखने हैं तो 5, 9, 8 भी पूछ लेते हैं, क्योंकि वो भी इंपॉर्टेंट है. फंक्शनल आर्टिकल है, 4 आर्टिकल हैं, 5, 8, 9, 11. दीज शुड बी आस्क्ड इफ दे आर आस्किंग यू. 8 में रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस आएगा बेटा, है ना? आर्टिकल 8 प्रोवाइड्स फॉर द प्रोसेस ऑफ रजिस्ट्रेशन, दैट विल बी थ्रू रजिस्ट्रेशन. एनीवे, नाउ 8 में आएगा ना बेटा, जाके आपने बाहर रजिस्ट्रेशन करा लिया, बाहर हो ना, उसमें तो है वही आप, यू आर नॉट इन द टेरिटरी ऑफ इंडिया एंड स्टिल यू वांट टू हैव सिटीजनशिप ऑफ इंडिया. तो ये कौन लोग होंगे जिनके राइट्स अवेलेबल रहेंगे? सो दैट इज व्हाट वी आर टॉकिंग. फाइन, नाउ सम इंपॉर्टेंट टर्म्स फॉर, यू मस्ट हैव हर्ड एनपीआर, एनआरसी, इनको भी लिख लेते हैं थोड़ा थोड़ा, एक एक दो दो लाइन, so that you have an idea what these means. Okay, NRI भी लिखा देता हूँ. पहले एक काम करते हैं, NRI वगैरह लिख लेते हैं, that is what we should write. NRI, person of Indian origin, PIOs, OCI, इनको लिख लेते हैं, ठीक है? फिर वो terms लिख लेंगे. Some important terms associated with citizenship. Some important terms associated with citizenship. NRI, non-resident Indian. देखिए, it is a special status. It is a special status assigned to
or given to such citizens of India, इसमें कोई doubt नहीं है citizens है India के, such citizens of India who in a particular financial year, who in a particular financial year have stayed outside India for a period of 183 days or more. For a period of 183 days or more. एक मैंने एक क्वेश्चन देखा था एंड आई वॉज सरप्राइज कि पूछ क्या रहे हैं वो. देखो वैसे तो 365 डेज, जरा दो से डिवाइड करो तो आपको नजर आ जाएगा कि इसलिए सर 183 दिया. ठीक है, अब एक कॉम्पिटिशन में क्वेश्चन पूछा गया कि अगर लीप ईयर है तब क्या होगा, और वहाँ ऑप्शन 184 डेज भी दे रखा था एंड आई वॉज सरप्राइज कि बच्चे 184 डेज लगाया है. तुमने कहा भाई क्यों इतना ज्ञान तुमने उड़ेल दिया कि सर डिवाइड करके देखा 183 तो सर बिल्कुल आधा आधा आ रहा था. मैंने कहा इनकम टैक्स एक्ट बार बार चेंज करेगा, डू यू थिंक कि लीप ईयर के लिए अलग लाएगा और इसके लिए अलग लाएगा. दिस इज वॉट द एग्जामिनिंग बॉडी टेस्टेड कि जो ज़्यादा पढ़ जाते हैं. ओके, हाउ डू दे एक्चुअली देन थिंक, सो ओवर थिंकिंग इज डेंजरस. ओके, इफ वी आर नॉट डिस्कसिंग इट इन द क्लास बी श्योर इट मस्ट नॉट बी देयर, अदरवाइज आई वुड हैव डिस्कस्ड इट. ओके, अगर लीप ईयर वाला कोई फिनोमिना होता तो मैं स्टार लगा के लिखा चुका होता. अब बाकी चीज आप ये समझ लीजिए कि इनकम टैक्स एक्ट विल नॉट वेरी एवरी फोर ईयर्स, दैट फॉर दिस ईयर कंसिडरेशन इज दिस, अदरवाइज कंसिडरेशन इज दिस. एंड आई विल नॉट नेम, खास बात यह है आई विल नॉट नेम. कुछ लोगों ने पढ़ा भी दिया कि 184 डेज तो बिल्कुल वैलिड है. ओके, आई विल नॉट नेम, और यहीं की घटना है, ये ज्यादा दूर की नहीं है. तो गजब है सर, आप अपनी साधारण अंडरस्टैंडिंग से एग्जाम देना, 100% पास हो जाओगे. कुछ भी विशेष मत सोचना. ओके, यूपीएससी वांट्स पीपल विद क्लैरिटी, क्योंकि प्रॉब्लम सॉल्विंग है. प्रॉब्लम हमेशा अपने आप को दूसरे रूप में दिखाने की कोशिश करती है, दैट इज द टेंडेंसी ऑफ प्रॉब्लम. ओके, इफ समवन इज एंग्री द रियल प्रॉब्लम इज नॉट इज और हर एंगर, प्रॉब्लम इज समथिंग एल्स, बट वी जनरली एड्रेस ओनली द एंगर कॉम्पोनेंट, दैट्स वाई वी नेवर एड्रेस द प्रॉब्लम. वो कभी प्रॉब्लम नहीं होती है जो सामने नजर आ रहा है आपको, दैट इज इमोशनल आउटबर्स्ट, दैट्स ऑल. रियल प्रॉब्लम इज ऑलवेज समथिंग एल्स. वही आपके क्वेश्चंस में भी होगा, वॉट इट इज ट्राइंग टू रिफ्लेक्ट इट मे नॉट बी इन दैट वे. ओके, मेक्स नो सेंस कि लीप ईयर का हम अलग से बनाए. एनी वे, हम आगे बढ़ते हैं. तो एनआरआई सर सीख गए, तो क्या एनआरआई अगर वो अगले साल इंडिया में ही रह गया मोर देन 183 डेज, दैट इज 183 डेज और मोर, तो क्या उसका एनआरआई स्टेटस चेंज हो जाएगा? यस, इट इज इन रिस्पेक्ट ऑफ अ पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर, लिख लीजिए ब्रैकेट में, दिस एनआरआई स्टेटस इज इन रिस्पेक्ट ऑफ अ पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर. दिस एनआरआई स्टेटस इज इन रिस्पेक्ट ऑफ अ पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर. जी, तो इनके राइट्स और ज्ञान जो मिलता है आपको पेपर्स में या कहीं पर भी, वेदर दे कैन, दे विल हैव राइट टू वोट. आप सीधी बात कहेंगे, इफ दे आर इन इंडिया एट दैट टाइम दे विल हैव राइट टू वोट, इफ दे आर आउटसाइड वी डू नॉट हैव अ सिस्टम ऑफ वोटिंग थ्रू काउंसलेट, सो दे कैन नॉट. हैं जी, आउटसाइड नहीं है,
postal ballot is only within the territory of India. एम्बेसी से नहीं है, आप किसी और के प्रेशर में हो सकते हो ना, दुश्मन देश के. सो हाउ कैन वी अलाउ पोस्टल बैलेट? इंडिया में भी होता है, देखा है कैसे होता है. एल्डरली के लिए घर आएंगे तो वो कैमरा वगैरह सब लेके आते हैं, एंड अ टीम ऑफ 6-7 पीपल विल कम. ओके, 6-7 लोग आते हैं वो, एंड देयर हैज टू बी अ पर्सन ऑफ रैंक ऑफ तहसीलदार और अबव फॉर श्योर. जनरली आते नहीं है तहसीलदार, भेज देते हैं नायब तहसीलदार को, लेकिन आना तहसीलदार को चाहिए अकॉर्डिंग टू लॉ. वैसे तो SDM को आना चाहिए, बट इट्स नॉट पॉसिबल प्रैक्टिकली. सो तहसीलदार ऑफिसर विल बी देयर, हु विल बी रिप्रेजेंटिंग द डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर रिटर्निंग ऑफिसर, वो वहाँ रहेगा. फिर फोटोग्राफ भी होता है, लाइव वीडियो बनाते हैं. And a person from police, generally constable, diwan, will also be there. This is how. आपकी territory में है ना, कोई pressure, दबाव नहीं होना चाहिए. It should be actually a secret ballot. तो होता नहीं है, वहीं पर कहते हैं अपने आप लगा दीजिए, टिक, everyone is seeing. But ideally it should be. That's why they will carry that board also. ये समान है सब जो लिखा जाता है list में, वो लेके कोई चलता नहीं है, but otherwise it is must. That they should carry and create a booth there only at your home. Okay? So this is how it is done. So postal ballot beta abroad mein nahi hai. Right? So NRI ke right to vote rahega. If they are India, yes. If they are abroad, no. Aur wo isliye nahi hai. That is, we also have a reason why it is not there. Forget NRI. Even if an Indian citizen has gone only for 1 month and that time election was there, वो भी वोट नहीं कर सकता वहां से, कैसे करेगा? You should be at the booth where your name is registered. Even if you are in India and you are in Mumbai and you are registered in Delhi, you cannot vote from Mumbai. तो उसमें इसी लॉजिक को लगा लीजिए, इसमें NRI वाली और क्या विदेश में जाने वाली क्या दिक्कत है? सेम लॉजिक विल अप्लाई. ओके, ठीक है, ये हो गया. अब NRI के बाद देख लेते हैं पर्संस ऑफ इंडियन ओरिजिन, PIOs. इनको जनरली कहते हैं PIOs, पर्संस ऑफ इंडियन ओरिजिन. Persons of Indian origin, ये कौन लोग होते हैं बेटा? Such persons, either of whose parents, such persons either of whose parents or either of the grandparents. Was oblige were a citizen of India but later acquired some other country's citizenship. But later acquired some other country's citizenship. ऐसी definition देने का purpose क्या है? To identify Indian diaspora or the people who have some cultural and emotional, that is national connect with the country and its people. That is the idea. To give them a distinct status. Okay, that's the sole idea, because such people who can prove their status as a person of Indian origin can be given a fast track citizenship if they are looking for themselves. They can also send their children to India
for education in certain institutions. They can also be granted certain leniencies in regard to financial aspects if they want to invest in an economic project in India. क्योंकि हम मानते हैं कि इनकी लॉयल्टी रहेगी, कल्चरल कनेक्ट है, एंड इफ दे नो वरीज, दे आर वर्किंग अब्रॉड, दे आर रिजाइडिंग अब्रॉड, दे आर सिटीजन्स ऑफ, ये ध्यान रहे पीआईओज आर नॉट सिटीजन्स ऑफ इंडिया, ब्रैकेट में चाहे तो लिख लीजिए, पीआईओज आर नॉट सिटीजन्स ऑफ इंडिया. इफ दे आस्क यू इन प्री वेदर पीआईओज आल्सो आर सिटीजन्स, नो, दे आर सिटीजन्स ऑफ सम अदर कंट्रीज. ठीक है सर, तो इनको किसी तरह का राइट टू वोट होगा, कोई चांस ही नहीं है, दैट इज फॉर सिटीजन्स ओनली. विल दे बी एलिजिबल टू सर्टेन कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट, कोई चांस नहीं है. ध्यान रखना, जहां सिटीजन्स के लिए हैं वो ये इनएलिजिबल हैं. इफ आई एम हैविंग अ लॉ दैट ओनली सिटीजन्स ऑफ इंडिया विल बी एबल टू एंजॉय इट, सो डेफिनेटली दे आर एक्सक्लूडेड पीपल हु आर पीआईओज. ठीक है बेटा, अब पीआईओज में से भी कुछ लोगों को ओसीआई स्टेटस दे देते हैं, दैट इज ओसीआई, सो इट इज गिवन टू पीआईओज, ओसीआई लिख लीजिए, ओसीआई, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, ओवरसीज सिटीजन ऑफ इंडिया, ओसीआई. तो ओसीआई और एनआरआई क्या एक ही बात है? बिल्कुल नहीं. OCIs are Indian citizens? No, not at all. OCIs are PIOs. ठीक है, OCI एक कार्ड है जो दे दिया जाता है PIOs को. OCI is a card, a particular status that is given to PIOs that if you are making frequent travel to the country, you will not be requiring visa approvals again and again. Just with one status, you just fly from your country and be here. Your immigration and other things will be very fast. Okay? आप सीधे फ्लाइट में बैठिए, चढ़ जाइए. जैसे न्यूजीलैंड का व्यक्ति यूएस जाता है, उसने कुछ नहीं करना, हवाई जहाज में जाना है, बैठ जाना है, पहुंच गया यूएस से, दैट्स ऑल. सो मैनी कंट्रीज दे आर हैविंग हु ट्रेवल विद इन themselves फ्रीली. जैसे हम अभी एक स्टेट से दूसरी स्टेट जाते हैं, द सेम वे दे डू. सो यस प्लीज. हाँ बिल्कुल, हो सकते हैं, सारे हो सकते हैं अगर वो चाहें तो. ओके, इफ दे वांट दे कैन बी, इफ दे वांट दे कैन बी, ऑल पीआईओज कैन बी ओसीआई. ओसीआई तो स्टेटस है ना बेटा, एवरी पीआईओ इज एलिजिबल टू हैव दैट कार्ड. यू हैव टू गो टू इंडियन काउंसुलेट एंड अप्लाई फॉर इट. दे विल आस्क यू दैट व्हाई यू वांट टू ट्रेवल सो फ्रीक्वेंटली. And if you say that my uncle is there or something is there or I want to work there or I want to study there, the culture, ठीक है जाइए, no worries. तो आपको मैं एक कार्ड इशू कर दूंगा, and that is not passport, that is a sort of visa. ये समझ लीजिए, OCI कार्ड कुछ नहीं है, एक वीज़ा है PIOs के लिए, और ऐसा वीज़ा है which is granting them more power, more authority when they are in India. ठीक है, एग्रीकल्चर लैंड छोड़ के कुछ तरह की लैंड भी ले सकते हैं. अपार्टमेंट दे वांट टू परचेज, दे कैन हैव रजिस्ट्रेशन इन देयर नेम, वो अपने नाम से लैंड खरीद सकते हैं. इफ दे आर हैविंग ओसीआई कार्ड, दे कैन मेक इन्वेस्टमेंट, दे कैन एंटर इनटू पार्टनरशिप्स अंडर द इंडियन लॉज. LLP बनाना चाहें, लिमिटेड लाइबिलिटी पार्टनरशिप, या कंपनी में डायरेक्टरशिप लेना चाहें तो ले सकते हैं, बट दे कैन नॉट एक्वायर सर्टेन टाइप्स ऑफ लैंड्स. Agricultural land, no. Any other restricted land, no. Certain businesses, no. But certain things, yes. तो lenient है, और ज्यादा कुछ नहीं है, more liberal, considering them that they are part of us only, those who have migrated outside. और OCI के लिए कौन सा fast track system है हमारे यहाँ? Registration within 7 years. If an OCI wants to be a citizen of India, genuine citizen of India, can become. Condition is 7 years. By registration, you can acquire the citizenship of India. So it is
the connect that we are maintaining with Indian diaspora, so that we at the international level, global level, have our voice even in their legislatures. Impact of Indians in UK election, impact of Indians in US elections, impact of these Indians are Indian nationals, not Indian citizens. Impact of Indians in Canada elections, impact of Indians in Australia, वहाँ तो कुछ ज़्यादा नहीं है. बट ये तीन कंट्रीज के मैंने नाम लिए हैं, इनमें तो है. दैट्स वाई द करंट PM, ओके, ऑफ यूके, अ न्यू पार्टी हैज वन, हैज शोन लॉट ऑफ लिबरल आइडियाज टूवर्ड्स इंडियन पॉपुलेशन लिविंग देयर. ही गॉट लॉट ऑफ सपोर्ट. पार्डन, व्हाटएवर मे बी द रीजंस, बट दिस इज व्हाट वी हैव सीन. तो ये इंडियन डायस्पोरा का कनेक्ट शुरू किया है अभी हमने, एंड दैट इज व्हाई वी वांट टू एम्पावर देम. एनीवेयर यू आर, इफ यू आर इंडियन सिटीजन, और वंस यू आर इंडियन सिटीजन, वी हैव अ कनेक्ट विद यू. ये पहले केवल वेस्टर्न नेशंस करते थे, नाउ वी हैव स्टार्टेड फॉर लास्ट 10 years, वी ऑल्सो आर डूइंग इट. अर्लियर ओनली इन रियल सेंस चाइना वॉज डूइंग इट एंड US वॉज डूइंग इट. और देखिए दोनों ही बहुत पावरफुल हैं. चाइना फाइनेंशियल के थ्रू करता है. चाइनीज पीपल विल ट्राई टू एक्वायर लॉट ऑफ प्रॉपर्टीज इन डेवलप्ड नेशंस. दिस इज वॉट दे हैव बीन डूइंग, एंड USA इज एक्चुअली फेसिंग लॉट ऑफ प्रॉब्लम्स बिकॉज ऑफ इट. सो देयर स्टेट्स आर ब्रिंगिंग लॉज, ये आप कोई चाइनीज जमीन नहीं खरीद पाएगा भाई. यू कैन नॉट परचेज, यू कैन नॉट इन्वेस्ट इन दीज टाइप ऑफ इंडस्ट्रीज. ओके, तो ये प्रॉब्लम्स हैं कुछ वैसे बेटा ऐसे पार्ट्स हैं उनकी डिफेंस इंडस्ट्रीज के, US में ही जो काम कर रही हैं, जिनकी बहुत बड़ी होल्डिंग चाइनीज के पास है. नाउ यू कैन थिंक ऑफ, कैन रियली US ओपनली टॉक अगेंस्ट द पीपल ऑफ चाइना? इट कैन नॉट. वो पैरालाइज हो जाएंगी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स. सो फर्स्ट ऑफ ऑल दे हैव टू सी दैट दे आर हैविंग सम अदर सप्लाई अरेंजमेंट. एनी वे, दिस इज द रीजन दैट वी एक्चुअली कनेक्ट विद डायस्पोरा, बिकॉज कनेक्शन विद डायस्पोरा स्ट्रेंथन यू ऑन द लैंड एंड इवन अब्रॉड. ठीक है, आपके IR का ज़्यादा है ये, नॉट फ्रॉम हियर, बट जस्ट बिकॉज इट कैन बी कनेक्टेड सो आई जस्ट टॉक्ड अबाउट. OCI का स्टेटस के बारे में कुछ लिखना है लिख लीजिए. ये कब से शुरू होगा? जब से हमने प्रवासी भारतीय दिवस शुरू किया होगा. ओके, सो दैट वॉज स्टार्टेड बाय विच गवर्नमेंट? नॉट मोदी, कम ऑन. अब हर चीज ही यार, नहीं ऐसे नहीं. हाँ, दैट्स राइट. वी स्टार्टेड इट, दो इट वॉज थॉट ऑफ बाय अटल बिहारी वाजपेयी, बट देन इट स्टार्टेड 2004. वी स्टार्टेड विद दैट. एनी वे, प्लीज राइट OCI. OCI status is given to such persons of Indian origin who want to travel to India more frequently for cultural connect, social connect or economic connect. OCI status grant certain facilities
to the card holders in relation to visa approvals comma in relation to visa approvals. So visa approval बार बार नहीं कराना पड़ेगा. किस किस चीज में छूट मिलेगी? वीजा अप्रूवल्स में कॉमा ड्यूरेशन ऑफ स्टे, ड्यूरेशन ऑफ स्टे इन द कंट्री अदरवाइज मैक्सिमम स्टे पीरियड विल बी इफ यू हैव कम फॉर अ स्पेसिफिक इवेंट. सो इवेंट प्लस 15 डेज और इवेंट प्लस 3 मंथ्स और मैक्सिमम इफ यू आर ऑन अ टूरिस्ट वीजा 6 मंथ्स. इस केस में ऐसी रिस्ट्रिक्शन नहीं रहती है. You can be here for 1 year, 2 year, 3 year. अगर आप प्रोजेक्ट लगा रहे हैं सर, इंडस्ट्री लगा रहे हैं, कमिश्निंग ऑफ प्लांट, सो यू हैव टू बी कॉन्टिन्यूसली हियर. सो दैट इज ऑल्सो रिलैक्स्ड. और क्या होगा? ड्यूरेशन रिलैक्स कर दिया, वीजा अप्रूवल रिलैक्स कर दिया, और क्या रिलैक्स करेंगे बेटा? इन्वेस्टमेंट्स, इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज. सो मोर रेवेन्यूज फॉर इन्वेस्टमेंट टू OCIs. ज्यादा सेक्टर रहेंगे फॉरेनर्स के लिए, कम सेक्टर ओपन रहेंगे. OCIs के लिए मोर सेक्टर्स विल बी ओपन. ओके, एंड ऑल्सो दे कैन एक्वायर सर्टेन टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टी, सर्टेन टाइप्स, एंड ऑल्सो दे कैन एक्वायर सर्टेन टाइप्स ऑफ प्रॉपर्टी. कॉमर्शियल, इंडस्ट्रियल, रेजिडेंशियल, बस ये तीन ही है. कॉमर्शियल, इंडस्ट्रियल, रेजिडेंशियल. ठीक है, OCI चाहे तो कनॉट प्लेस में शोरूम खरीद सकता है. दैट्स राइट, कैन इन्वेस्ट मनी, अलाउड. सो दिस इज OCI, दिस इज क्लियर. NRI, PIO, OCI क्लियर हो गया हमें. एग्जाम में कोई गलती नहीं होगी. OCI इज नॉट अ सिटीजन ऑफ इंडिया. इसको फिर से अगर आपको याद ना रहे तो फिर से ब्रैकेट में लिख लो, OCI इज नॉट अ सिटीजन ऑफ इंडिया एंड विल नॉट हैव राइट टू वोट और एनी सच राइट विच इज ओनली फॉर सिटीजन्स. OCI इज नॉट अ सिटीजन ऑफ इंडिया. चलिए ब्रैकेट क्लोज करिए, आगे बढ़ते हैं. अब कुछ और टर्म्स लिख लेते हैं, सम अदर टर्म्स. NRC, नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स. नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स, नेशनल रजिस्टर फॉर सिटीजन्स. देखिए, दिस कॉन्सेप्ट केम इनटू डिस्कशन, दिस कॉन्सेप्ट केम इनटू डिस्कशन फॉर द फर्स्ट टाइम इन 1948 that a register shall be prepared with the identification of citizens of India with the idea of identification of citizens of India and to clearly identify such population which is not citizens of India
है ना बेटा, पार्टीशन तो ऐसा मौका था, कोई भी आ जाता, कहता जी पाकिस्तान में था मैं, तो कागज कागज तो खो गए रास्ते में, भाग के आया हूँ, सो आई जस्ट केम। ओके, कि वहाँ तो होंगे सर, कि वहाँ पर भी नहीं है सर, वो मार दिया ऑफिसर जिसके पास थे, उसका घर जला दिया सर, आप कहाँ से लाओगे? सो वेरी डिफिकल्ट, हाउ डू यू आइडेंटिफाई पीपल फ्रॉम एनी एनी प्लेस कुड हैव एंटर्ड इंडिया, एंड दे एंटर्ड एक्चुअली, दे एंटर्ड एक्चुअली। इफ यू रियली टॉक अबाउट, एन एस्टिमेट इज देयर दैट अ गुड चंक ऑफ इंडियन पॉपुलेशन में बी देयर हु वाज एक्चुअली नॉट इंडियंस एट ऑल, बट यू टुक द बेनिफिट बिकॉज वी डिलेड द प्रोसेस ऑफ एनआरसी एट दैट टाइम। बट द थिंग इज, इफ आई नाउ सी फ्रॉम द अदर परस्पेक्टिव, ये तो एक परस्पेक्टिव हुआ, हम तो दोनों को बैलेंस करते हैं, वॉज इट रियली पॉसिबल टू कैरी आउट एन एक्सरसाइज लाइक एनआरसी? वुड इट नॉट हैव रिजल्टेड इन हैरेसमेंट ऑफ पीपल? बिकॉज मोस्ट ऑफ द पीपल इन अर्लियर टाइम्स हैड लिटिल इंपॉर्टेंस ऑफ डॉक्यूमेंट्स, अब तो मूवीज बनती हैं बेटा कागज, ओके? पहले ऐसा नहीं था, दे वर जस्ट लिविंग एंड लिविंग फिनिश, दे वर नॉट हैविंग नेम्स इन द वेरियस रोल्स, सो हाउ कम यू वुड हैव रियली आइडेंटिफाइड सिटीजन्स एंड नॉन सिटीजन्स? तो ये कर सकते थे आप, एक डेट ले लेते कि भाई इस डेट पे जो भी है सबके नाम लिख लो, ओवर एंड आउट, आफ्टर इट विल नॉट बी, दिस कुड हैव हैपेंड, बट दिस ऑल्सो वुड हैव रिक्वायर्ड ह्यूज एक्सपेंडिचर, ह्यूज मशीनरी, बिकॉज इट इज अ ह्यूमंगस टास्क टू जस्ट नोट डाउन एवरी पर्सन, विल रिक्वायर योर एंटायर एडमिनिस्ट्रेटिव मशीनरी, एंड यू वी वर नॉट हैविंग, सो इट डिड नॉट हैपन एनीवे। तो ये जिन्न बंद हो गया बॉटल में, क्लोज्ड, दो वी ओपेंड इट बट वी देन सील्ड इट कि हो नहीं पाएगा। तो हमने क्या किया, मान लिया कि भाई द 1951 का सेंसस जो है, दैट इज द सेंसस ऑफ इंडियन सिटीजन्स, जो भी हैं उसमें नाम है, तो दैट इज यू आर एन इंडियन सिटीजन, चलिए सब कर लिया। बट देन वंस अगेन इट सरफेस्ड बिकॉज ऑफ द वॉर विद पाकिस्तान इन 1971 एंड क्रिएशन ऑफ बांग्लादेश, अर्लियर व्हाट वाज टर्म्ड एज ईस्ट पाकिस्तान। So now, lot of migration was taking place in Assam, and people in Assam were actually having their lives disturbed by it because resources are shared. Earlier, if entire Assam resources were for the population who were the original residents of Assam, now were facing the sharing of their resources with some other people also who have migrated. So again the things started, and in Assam some sort of unrest started. Okay, students there, young people there in Assam, they started a movement, and then Rajiv Gandhi, the then prime minister, entered into an agreement with them ki dekho bhai ek cut off date rakh lo, see those people who have entered in the territory of India from now created Bangladesh, prior to the cut-off date of I think 21st March of 1971, will be considered citizens of India, and beyond that they will be considered illegal migrants, and we will see that they are returned back. Okay, ek pact ho gaya, ab isse fir se बॉटल खुल गई, दैट देयर शुड बी, कि आइडेंटिफाई कैसे होगा साहब? वेल, लीडर्स ऑफ द यूनियन आस्क्ड देन हाउ इट विल बी आइडेंटिफाइड, हाउ इट विल बी आइडेंटिफाइड, देन दे सेड एन एनआरसी विल बी कंडक्टेड, क्लियर? दिस इज, तो एनआरसी दोबारा से पिक्चर में आ गई है, व्हाट इज एनआरसी? वंस अगेन to identify the citizens from non-citizens, agar main NRC ko straight away samjho. Now, but again it did not happen.
बातचीत चलती रही, इट डिड नॉट हैपन. नाउ वंस अगेन द क्वेश्चन सरफेस दैट लॉट ऑफ रिसोर्सेज ऑफ असम आर बीइंग शेयर्ड बाय द पीपल हु हैव माइग्रेटेड. अब फिर से बेटा एक नई डेट आई. दिस टाइम इट वॉज द करेंट गवर्नमेंट विच इन 2014 केम आउट विद अ डेट बाई एनी बडी एंड दिस इज बिकॉज ऑफ द सी ए 2019 जिससे इशू ये क्रिएट हो गया. बिकॉज सी ए 2019 गिव्स अ राइट टू द पीपल ऑफ फाइव कम्युनिटीज if they have migrated from three countries the right to have citizenship by registration. Okay, and now again the people in Assam they said that we have been cheated. aapne ye kya kar diya bhai 1 july 2014 se pehle. What is it? Actual date was 21st march. It was 21st march, 25th march 1971 और आपने इसको डेट कर दिया 1 जुलाई 2014. तो ये तो यार फिर से तुमने 40 साल करीब दे दिए और ज़्यादा ही दे दिए. सो दोज पीपल हु कंटिन्यूड माइग्रेशन सो एंड द पीपल हु आर नॉट फ्रॉम द कम्युनिटीज विच हैव बीन आइडेंटिफाइड इन द फाइव कम्युनिटीज एलिजिबल फॉर सिटीजनशिप स्पेशली मुस्लिम कम्युनिटी दे वर नॉट हैप्पी. ठीक है कि भाई आप क्या कर रहे हो, योर लॉ इज नॉट यूनिफॉर्म. तो इक्वालिटी बिफोर लॉ इज समवेयर इज वायलेटेड. व्हाई? फॉर सम पीपल द कट ऑफ डेट विल रिमेन 25th March 1971 इफ दे बिलोंग टू मुस्लिम कम्युनिटी. बट इफ दे बिलोंग टू अदर फाइव कम्युनिटीज विच आर नॉन मुस्लिम्स देन दे हैव कट ऑफ डेट ऑफ 30th June 2014. That by 30th June 2014, if someone has entered, can have the citizenship. ये mains के लिए ज़्यादा है. Pre में कोई नहीं पूछता ऐसी बात. It is for mains. In pre, nobody will be asking you all these things. Okay? Got it? NRC we got. It is a register of citizens. Though the Home Minister has been repeatedly saying that it will be conducted pan India wise. इन असम इट हैज बीन कंडक्टेड. असम में अब हो चुकी है. इट हैज बीन कंडक्टेड ओके इन असम एंड देर इज एन एपिलेट ट्रिब्यूनल इन दिस रिगार्ड. कोर्ट्स कुछ नहीं कर सकते हैं इसमें. अंडर द एक्ट ओनली अ ट्रिब्यूनल विल हियर द अपील ऑफ द पीपल हु विल हैव ग्रीवेंसेस. गॉट इट? एंड इफ दे विल से दैट नाउ यू आर एन इलीगल migrant, then the state has all the right to throw you back out of the country. So the question will come out, what will happen to the offsprings? Because human life is that they can give birth to offsprings also, that is humans. So in this case they might have given birth to some children. And now from 2004 onwards we know that if anyone is proved illegal migrant, the offsprings will also be illegal migrants. They will not be considered even if one of the parent was Indian. Even it will not happen. So complexities aa gayi, jatilta hai. There may be some children, there may be women, there may be others. How do you handle them? Because international platform you also need to sustain on the aspects of that we are not against human rights. To ye mains ka zyada question hai beta. इट इज मोर एसोसिएटेड विद मेंस. बट एनआरसी टर्म आप जान गए. इंडिया में कहीं हुआ है? जी हां, हो चुका है. कहां पर? असम में. ओके, इट हैज बीन कंप्लीटेड 2020 से. हमने अभी से कंप्लीट कर लिया है. नाउ वी हैव कंप्लीटेड इट. एनआरसी इज कंप्लीटेड एंड द अपील्स ऑल्सो हैव बीन समवेयर डन अवे विद. अ वेरी स्मॉल नंबर दे से, बट सम पीपल हु आर अफेक्टेड दे से इट्स अ वेरी बिग नंबर. आई विल नॉट एंटर, ये पॉलिटिकल ज़्यादा हो जाएगा. मुझे आपको समझा ही रहा हूँ अभी. समझ में आ गया एनआरसी क्या है? पैन इंडिया अभी तक हुआ है? नहीं हुआ है. इट हैज़ नॉट टेकन प्लेस. ओके, 1951 के सेंसस को ही एनआरसी डेटा मान लिया गया था.
दैट वॉज कंसिडर्ड एज रजिस्टर ऑफ सिटीजन ऑफ इंडिया. मान लिया गया था इट वॉज नॉट कंडक्टेड ऑन द बेसिस ऑफ प्रिंसिपल वॉट नाउ दे आर टॉकिंग अबाउट, बिकॉज प्रोसीजर बहुत डिफिकल्ट है उसका. एनी वे, अब NPR लिख लीजिए. वॉट इज NPR? नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर. नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर इट इज अ रजिस्टर प्रिपेयर्ड बाय द गवर्नमेंट to identify the size of population, to identify the size of population living in an area ordinarily for a period of 6 months or more. Ordinarily for a period of 6 months or more. ये प्री में आ सकता है. Ordinary for a period of 6 months or more. कि किस लिए आइडेंटिफाई करते हैं? फॉर द पर्पज ऑफ सर्विसेज. इसमें फॉरेनर्स होंगे इंक्लूडेड? यस, क्योंकि इसमें टोटल पॉपुलेशन है ना, एलियंस प्लस सिटीजन्स, एनी वन. छह महीने से ज्यादा हो, टूरिस्ट एक दिन आया उसका नहीं है कोई मतलब नहीं है, बिकॉज वन डे इज डिफरेंट थिंग. बट इफ ऑन कॉन्टिन्यूस बेसिस समथिंग समबडी स्टार्ट्स लिविंग, देन वी विल इंक्लूड, बिकॉज इट इज डन फॉर जनरली. मेन क्या पर्पज है? अकॉर्डिंग टू सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955, इट इज डन, इट इज कंडक्टेड अंडर CAA 1955. NPR जो नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर बनाया जाता है, ये CAA 1955 के अंतर्गत बनाया जाता है. इट इज मेड अंडर दैट सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955. सिटीजनशिप एक्ट ऑफ 1955 में बनता है ये. और आइडिया क्या है? टू आइडेंटिफाई द सर्विसेज रिक्वायरमेंट. कितना पानी, कितना ऑयल, खाना, सब कुछ सप्लाई कराना. Got it, sir? पहले बेटा फेयर प्राइस शॉप्स जिन्हें हम राशन स्टोर्स कहते हैं वो होते थे ना, वो इसी बेसिस पे बनते थे. उनमें कितना कहाँ पहुंचेगा. सो द कोर आइडिया वॉज डेट पैन इंडिया नो वेयर असेंशियल आइटम्स, फूड, ऑल दीज थिंग्स, फूड आइटम्स, दे शैल नेवर बी रनिंग इन स्केयरसिटी. दैट शुड नॉट हैपन. दैट वॉज द आइडिया. दैट्स राइट. अब और क्या सिखा सकते हैं इसमें? कॉन्सेप्ट ऑफ रेफ्यूजी. जानते हैं क्या होते हैं रेफ्यूजीज? किसी भी कारण से आ सकते हैं. दोज हू मूव इनटू द टेरिटरी ड्यू टू वॉर और सम अदर थिंग्स, एक्सोडस टेक्स प्लेस फ्रॉम अ कंट्री टू द अदर कंट्री, सो दे आर आइडियली इलीगल. नाउ व्हाट शुड बी द पॉलिसी टुवर्ड्स देम? ह्यूमन ग्राउंड से वी शुड गिव यस रिफ्यूज टू देम. But if I see the human ground, it is a grave injustice with the citizens of the country. Okay? With the citizens of the country. So, should it be done or not? Yeh mains ka question. This is a question of mains. Toh dono taraf likhiyega. ह्यूमन बन के मत बैठ जाइएगा. सोचिएगा मेरे घर में अगर लोग आ जाएं तब क्या सह पाओगे? इंडिया कहना बड़ा आसान है. द सेम थिंग, विल इट बी ओके इफ सो मैनी पीपल कम टू योर हाउस एंड स्टार्ट लिविंग? एक दो दिन ठीक है, बट इफ दे लिव देयर ओनली तब क्या करोगे? तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा? पहले रवांडा को पीसफुल स्टेट डिक्लेयर करना पड़ेगा. वो तो
इसीलिए तो सुनाक ने किया था उसको डिक्लेयर कि नहीं कोई झगड़ा तो है नहीं रवांडा में, इट्स ओके, नाउ इट इज नो मोर अ डिस्टर्ब्ड स्टेट. सो इमीडिएटली दोज हु आर लिविंग इन यूके एंड देवर फ्रॉम देयर दे इमीडिएटली लॉस्ट एनी राइट टू बी देयर, उनको वापस भेज दिया. दैट कैन बी डन बट दैट्स नॉट दैट ईजी. यहाँ साइज बड़ा है, कंसिडरेबल साइज ऑफ पॉपुलेशन इज देयर. एनी वे तो दोनों चीजों का ध्यान रखना, स्पीक फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ ह्यूमन राइट्स ऑल्सो एंड स्पीक फ्रॉम द परस्पेक्टिव ऑफ सिटीजन्स ऑफ इंडिया ऑल्सो. इफ आई स्पीक, इफ आई वोट, इफ आई एडवोकेट फ्रॉम द साइड ऑफ सिटीजन्स ऑफ इंडिया, आई विल से अ स्ट्रेट नो. आई विल ओनली से आई एम सॉरी फॉर यू बट प्लीज लीव, आई कैनॉट अलाउ यू एनी मोर ऑन माई लैंड. इफ आई सी इट फ्रॉम द perspective of citizens, okay, or I can ask international agencies that if you are okay, we will take care, but paisa aap de do, we will not spend even a penny on them, you give us money and we will try to allot some land or usme kuch aapka bhi share ho, then we can go ahead. So some solution has to come. ये बड़ा आसान है कि पड़ोसी कहें अरे रखना चाहिए आपको, इन्हें कैसी बात कर रहे हैं. सो बट द थिंग इज आई एम बियरिंग द प्रॉब्लम्स, नॉट अदर्स, करेक्ट. सो दैट इज वॉट वेयर यू हैव टू राइट इन अ जस्ट मैनर. वो मेंस का है, एनी वे लेटर ऑन यू विल बी डूइंग. सो दिस इज थ्रू. एनी डाउट्स? एक और चीज पॉइंट नोट कर लीजिए, वी है इंडिया हैज नॉट साइंड एनी कन्वेंशन ऑफ यूनाइटेड नेशन इन रिलेशन टू रिफ्यूजीज और रिफ्यूज पॉपुलेशन. तो हम फ्री हैं. इंडिया हैज नॉट साइंड एनी कन्वेंशन विद यूनाइटेड नेशंस इन रिगार्ड टू द मैटर्स ऑफ रेफ्यूजीज. काफी है, इससे ज्यादा यूपीएससी भी नहीं पूछ सकती. नाउ यू नो अ लॉट. यस सर. हैं जी, नहीं है ना बेटा, लीगल नहीं है ना इस कन्वेंशन. बेटा मैंने साइन ही नहीं किया तो काहे का असाइलम. असाइलम तो तब देता अगर मैंने कन्वेंशन साइन किया होता. यहां तो बिना असाइलम के असाइलम है भाई. पोरस बॉर्डर्स हैं आपके, you have porous borders, people have very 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 cheap character, those who are actually deciding thode paise mein bichare bik jate hain, bade imandar log hain, kuch paise de dijiye pass kar jaiye. To itni imandari jahan ho wahan badi problem hoti hai, wahan asylum ki zarurat nahi padti hai, waise hi mil jata hai. Okay, slowly we have to come out, that is why the problem. Estimates बहुत dangerous हैं. Estimates are saying that there may be almost one third of the population which was not Indian. These are the estimates. और ये intelligence agencies के estimates हैं and they remain a threat because उनका allegiance जो है वो अभी भी बाहर है. That is the issue. So how to handle it? It's not that easy. एक तो ये है दैट वी बिकम काइंड एंड वी ट्राई टू कन्विंस देम कि यार अब तो भारत में रह रहे हो इतने सालों से, छोड़ो, व्हाट हैज हैपेंड लीव इट, नाउ ट्राई टू प्रोटेक्ट योर ओन कंट्री कंसिडरिंग इट टू बी योर ओन कंट्री. डोंट बी हियर ओनली फॉर इकोनॉमिक रीजंस बिकॉज योर कंट्री वॉज एक्सट्रीमली पुअर, सो यू आर हियर फॉर इकोनॉमिक रीजंस. डोंट हैव दैट नेचर, दैट इमोशनल कनेक्ट स्टिल यू हैव ऑन द अदर साइड ऑफ द बॉर्डर, दैट शुड नॉट बी देयर. या तो एक ये सॉल्यूशन है कि उनसे कहें यार जो हो गया, इट्स ओवर, चलो खत्म करो. नाउ वी गिव यू सिटीजनशिप बट प्लीज एक्ट एज ट्रू सिटीजन्स ऑफ इंडिया, डोंट शो एलिजियंस टुवर्ड्स अदर साइड ऑफ द बॉर्डर. ये भी हो सकता है, बट इन दिस केस वेदर अदर सिटीजन्स ऑफ इंडिया विल रियली एग्री, वेदर दे विल रियली एग्री, सो दैट्स अ थिंग. कर ही जाएंगे, किसको पता है.
पूछो सिटीजनशिप के राइट आर्टिकल्स किसी से जो वोट करके आया, आस्क इवन योर एमपी, वो भी ढूंढने लग जाएंगे. कुछ को तो पता होगा, दे आर ब्रिलियंट, बट मैनी विल नॉट बी नोइंग. सो वॉट? सो इन दिस केस यू नीड टू बी एक्चुअली राइटिंग. हम तो मीन्स के हिसाब से लिख रहे हैं आंसर. यू नीड टू बी राइटिंग इन अ बैलेंस्ड मैनर. ह्यूमन राइट्स बचाइए, ऑफकोर्स दैट इज इंपॉर्टेंट. You cannot simply go and kill all the people. That's absurd. That's wrong. But you need to discuss and talk, put pressure on the international governments, especially from where the people have come, and ask them that you should take your population back. यही तरीका हो सकता है, जो ideal तरीका है. Ask Bangladesh, ask Myanmar, that please have your people back. And give us a guarantee also you will not execute them. And in that case, we can have some economical relations with you. Kuch to hum ek musht paisa de sakte hain aapko so that you can rehabilitate them. And also, you can export from your country certain things, jinko hum duty free kar denge. Ye bhi karaya sakta hai. These are the solutions. Ye aap solutions mein likhenge. Because they will not like to take them back, but international pressure can do it. Now we are moving to fundamental rights. Clear? Citizenship is over? ठीक है. आपके syllabus में आप पढ़ेंगे, लिखा हुआ है doctrine of basic structure. You must have gone through it. When I talk of fundamental rights, I always talk of doctrine of basic structure as well. पहले कॉन्सेप्ट ऑफ राइट समझते हैं. व्हाट इज अ राइट? शाबाश, अधिकार. व्हाट डज इट मीन? वेरी गुड. राइट रेफर्स टू सर्टेन एंटाइटलमेंट्स. ओके, कैन राइट्स बी कैटेगराइज्ड? यस. सम राइट्स मे बी गिवन मोर इंपॉर्टेंस ओवर अदर राइट्स. ओके, सो व्हेन आई टॉक ऑफ राइट्स, राइट इज नथिंग बट एन एंटाइटलमेंट. Okay, a claim. Right is a claim. When I talk of right, right is nothing but a claim. So right is a claim or entitlement which you create on others. In this case, generally it will be the beta state. Otherwise, it can be on others also. You can have a claim on a company, okay? One spouse can have the claim on the other spouse. Ye sab rights mein hi aayenge. But some rights, certain rights, will be in association with the state only, while some rights will be in association with other legal persons or parties. Wife can claim certain compensation from husband. Children can claim certain things from their parents. All those things. When parents go elderly, they can also claim certain type of things from their children who have grown up, but they are not actually taking care of them. Ye sari cheeze aayi hain abhi courts mein. Elderly parents move to courts that my children are not taking care of me and I have spent everything of mine. Bagban movie? Usme to unhone khud hi kar liya, but in certain cases we have seen things have gone to courts also. Ye sab क्लेम की बात है. क्लेम ऑन हूम? ऑन समवन. क्लेम ऑन समवन. ओके, इट कैन बी अ स्टेट, इट कैन बी अ पर्सन, इट कैन बी अ कंपनी, कुछ भी हो सकता है. हम जनरली किनसे डिपेंड करेंगे बेटा? इनसे. वी विल डील विद देम, हमारे एग्जाम के पर्पस से. लेकिन अगर मैं कहूं राइट, राइट अगेंस्ट अदर्स भी होता है. You have, but you, these rights also are ensured by the state. Lekin nature alag hoti hai inki. Okay? For them also you will go to a court. A spouse is seeking compensation from the other spouse. Pehle to yehi dekhte the that cases were coming to the court that wife is seeking compensation. Ab to husbands bhi mangne lage, ji meri biwi bahut paisa kamati hai, main to bahut garibi mein reh raha hu.
मुंबई में दो तीन केस आ चुके हैं सर, थ्री केसेस। अब कोर्ट जज साहब परेशान कि यार इसका तो प्रेसिडेंस भी नहीं है मेरे पास, सुप्रीम कोर्ट का कोई जजमेंट होता तो मैं कर लेता, तो वो उसे जनरल स्पाउस में फिर ले जाते हैं, कहते हैं नहीं वाइफ का अत्याचार है तो उसे वो पैदल जाता है, बताइए बस से, वो लग्जूरियस कार से जाती है। तो उन्होंने कहा वाइफ से कि आप इसे दीजिए, बोले नो इट इज़ माय लीगल राइट। जज ने कहा कैसे लीगल राइट है, इफ द सेम थिंग वुड हैव बीन रिवर्स्ड देन सॉरी, अगर तुम लग्जूरियस BMW नहीं दिलाएगी तो भाई इसे मारुति तो दिला, कुछ तो करो, आइदर यू गो फॉर डिवोर्स, तब देखते हैं हम। बोले नहीं डिवोर्स भी नहीं देना है, तो बोले इसे क्या बना के रखा हुआ है, प्लीज गो अहेड, इट शुड नॉट बी, इट इज मिजरेबल, ही इज लिविंग इन मिजरेबल कंडीशन, शुड नॉट बी डन। सो वी हैव सीन अब रिवर्स केसेस भी, इसका मतलब क्लेम क्लेम है, इफ आई हैव द क्लेम ऑन द अदर साइड आई कैन गो अहेड विद इट। ठीक है, UPSC 99.99% will be associated asking you questions related to claims which you can make on the state. ठीक है, क्योंकि FR की बात कर रहे हैं, if I will talk of legal rights they can be created on n number of organizations. किसी को organization से बेटा निकाल दिया गया and he made a claim कि साहब मुझे बिना नोटिस के निकाला गया, so it is a claim on the organization, right? Understanding it? तो पहले राइट की कॉन्सेप्ट समझ लीजिए, राइट्स आर नॉट ओनली अगेंस्ट द स्टेट, ये बात क्लियर हो गई प्री के लिए, राइट्स आर, इट्स नॉट अ कॉन्सेप्ट विच ऑपरेट्स ओनली अगेंस्ट द स्टेट, नो राइट्स आर अगेंस्ट अदर्स ऑल्सो, राइट्स आर अगेंस्ट अदर्स ऑल्सो, हाउ योर राइट्स विल बी इंश्योर्ड, दैट विल बी इंश्योर्ड बाई होम। इनके आगे एक चीज है जिसे जुडिशरी कहते हैं, इन तीनों के ही आगे हु विल एंश्योर राइट्स टू यू, जुडिशरी, जुडिशरी विल एंश्योर योर राइट्स टू यू। तो यहां तक कोई शक समझने में, व्हाट आर राइट्स, राइट इज अ क्लेम और एंटाइटलमेंट विच अ पर्सन इज प्रोवाइडेड और अकॉर्डेड विद अंडर द कॉन्स्टिट्यूशन अंडर अ लॉ, ओके, इट कैन बी अगेंस्ट अ स्टेट और इन रिस्पेक्ट ऑफ अ स्टेट और सम अदर लीगल पर्सन। यहां तक बातें ठीक हैं, कोई संदेह नहीं, फाइन। नाउ आई डिस्कस सम सर्टेन अदर, दैट इज टाइप्स ऑफ राइट्स, इनको समझ लेते हैं। नेचुरल राइट्स, व्हाट आर नेचुरल राइट्स, विच कम बाय द वर्च्यू ऑफ बर्थ, विच हैव बायोलॉजिकल ओरिजिन और नेचुरल ओरिजिन, दे आर नेचुरल राइट्स, ओके। नेचुरल राइट्स will be equally shared by every living being. That is why the concept of human rights evolved and developed, because natural rights are available even to animals, okay, birds, insects, to everyone, they are there, reptiles, yes, they also have their natural right. Theek hai, certain species of snakes you cannot capture, you cannot have them with you. You, if you will try to do anything with them, it would may be considered as trafficking, smuggling. क्यों? क्योंकि वो भी rights में आते हैं. They also have. And in this case, we enacted an act, Wildlife Protection Act. That's right. तो हमने बनाया. तो हमें right तो समझ में आए कि जी natural right का मतलब सब के लिए. Okay? These are valid for all who come or who have their existence by the virtue of nature. Second लेते हैं human rights. वो बाद में, वो तो advance generation में, हाँ आ इसमें जाएगा, लेकिन जो natural rights का origin है बेटा वो शुरू हुआ केवल जीवित, जिनके पास जीवन है उनके लिए, okay? उनके लिए, जैसे right against confinement. It is available even to a cheetah, not only an a human being. ये उसके लिए भी है, हाँ जी, trees, forest, naturally तो है tree, वो तो आएगा ही भाई, जिसका भी biological nature है, by the virtue of nature है, पहाड़ नदियाँ नहीं आएंगी, if you will see it, वो extension होगा, उसको जोड़ूंगा इनमें, but that will be more of an extension.
अभी तो हम टाइप्स ऑफ राइट्स, क्लासिफिकेशन ऑफ राइट्स देख रहे हैं, वो जनरेशन ऑफ राइट्स हैं. दैट हाउ दिस कॉन्सेप्ट एंड थीसिस ऑफ राइट एक्चुअली मूव्ड अहेड एंड व्हाट ऑल फाइनली हैज बीन एनकम्पास्ड विद इन द स्पेसिफिक आइडिया ऑफ राइट्स. तो पहले क्लासिफिकेशन समझिए, नेचुरल राइट्स बाय द वर्च्यू ऑफ नेचर. दैट इज वाई ये बेटा सबसे ज्यादा प्रोटेक्शन इनके लिए लॉज होंगे, भले ही किसी और क्लासिफिकेशन में मिले. आई मे बी गेटिंग देम इन फंडामेंटल राइट्स. मोस्ट ऑफ द नेचुरल राइट्स विल ऑटोमेटिकली बिकम योर फंडामेंटल राइट्स. तो कौन से नेचुरल राइट्स? जो ह्यूमन राइट्स होंगे. और आर्टिकल 14 में लीगल पर्सन में जानवर भी आ जाएगा. इक्वेलिटी बिफोर लॉ इज वैलिड फॉर यू एज वेल एज फॉर एन एनिमल, फॉर एनी लीगल पर्सन इट विल बी वैलिड. Why are you so critical of government that government will not do anything till the time NGOs will come and go for a candle march and protest? You are applying for government services only, beta. देखो क्लास समझो, ये क्लास कहीं गलत तो नहीं बैठ गई? मीडिया की क्लास नहीं है ये, ना प्रेस की क्लास है. तब तो ठीक था भाई, I would have taught you in that nature. ऐसा नहीं है. कौन से प्रोटेस्ट हो रहे थे बताइए 1970s तक? सारे अच्छे लॉ तो तभी तक बन गए. टेल मी दिस वन रियल थिंग, दिल पे हाथ रखो और बताओ, योर कॉन्स्टिट्यूशन जब बना था कौन से एनजीओस घूम रहे थे? टेल मी ऑल द एक्ट्स 1956, 1955, 1972, 1974, 1976, कितने सारे एक्ट बने इंपॉर्टेंट. कौन एनजीओ था? टेल मी दिस. एंड मेजर एक्ट्स ऑफ 1992, तब भी कौन से एनजीओस एक्टिव थे? सर आप ही ने बनाए हैं, आपके पार्लियामेंट ने बनाए हैं. एंड प्लीज ट्रस्ट, यस समटाइम्स इवन एनजीओस कैन बी वेरी हेल्पफुल, बिकॉज इफ आई हैव निग्लेक्टेड समथिंग दे कैन टेल मी. लाइक सपोज आई मिस अ पर्टिकुलर टॉपिक और आप मुझे बता दे, तो इसमें कौन सी बुरी बात है? आई विल कवर दैट, है ना बेटा? सी आई एम टीचिंग हियर, आई एम टेकिंग लॉट ऑफ थिंग्स, बट चांसेस दैट अ पर्टिकुलर टॉपिक ऑफ योर सिलेबस आई हैव नॉट टच्ड. So if you remind me of that, I don't think there is anything wrong in it. Remind me, I will do that. This type of cordial relationship you have to think of. And if they say what you are saying in the question, just take up this example which I have discussed and write it in this manner. This is what you as an administrator will be doing. If NGOs protest kar rahe hain, aap unse kahenge naraaz kyon ho rahe ho bhai? हो सकता है गलती हुई है, बता दो, लिख के दे दो मेमोरेंडम, आई विल सेंड इट टू शासन. एज अ डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर दिस विल बी योर जॉब. फिर वो दोबारा आएंगे, कहेंगे भाई एक चिट्ठी भी लिख देता हूं, दोबारा लाओ लेटर. आई विल राइट अ लेटर एंड अगेन सेंड इट टू शासन, दिस इज व्हाट विल बी योर जॉब. गलती क्यों नहीं हो सकती? यस इट इज पॉसिबल दैट सर्टेन थिंग्स हैव बीन निग्लेक्टेड. रोम वॉज नॉट बिल्ट इन अ डे सर, एंड नो सोसाइटी कैन बी बिल्ट इन अ डे. It is a process. Life is a process. And development is definitely a process. Okay? Ab kal protest hone lag jaye that some cities in India have been provided with a wonderful conveyance facilities, metro and all. Hame bhi dijiye. Nahi ho sakta hai. Aur koi buri baat nahi hai. Unka right kam nahi hai. Please understand it. If they say that we also have this much population, it is not that they don't have right. Hum unse yahi kahenge, bhai paise kam the, ab tumhe denge. नो वरीज, ओके. जैसे घर में होता है ना, दो तीन, पहले तो बहुत बहुत बच्चे होते थे कि भाई चार पांच बच्चे हैं, पहले बड़े भाई का भाई इसका काम होने दो, तो सारा पैसा मेनली उधर लग गया. अब बाकी चार चिल्लाने लग जाए कि नहीं पहले हमें भी दे दो. प्रोटेस्ट तो करते थे वो, लेकिन फादर सुनता नहीं था कि नहीं भाई इसका काम होने दो. वहाँ अहिंसा ही चलती थी, वहाँ हिंसा नहीं चलती थी. ओके फिर कि भाई बेटी अब उसका नंबर है, भाई उसकी शादी होगी अब उसमें पैसा लगेगा. एग्जैक्टली दैट इज अ सोसाइटी. व्हाई यू थिंक गवर्नमेंट इज डिफरेंट फ्रॉम यू?
यू आर द फैमिली एंड दैट इज द गवर्नमेंट. वट एवर इज ऑन प्रायोरिटी दे विल कीप डूइंग. फाइंड आउट द फॉल्ट्स इफ दे आर देयर एंड करेक्ट देम. घर छोड़ के थोड़ी जाते हैं. इफ सम प्रॉब्लम इज देयर यू स्टे देयर एंड करेक्ट इट. राइट, हैव दिस पर्सपेक्टिव सर इन द यूपीएससी एग्जामिनेशन एंड यू विल क्लियर इट एंड यू मे बी इन फर्स्ट 100. अगर ये पर्सपेक्टिव होगा तो गलती क्यों नहीं हो सकती. देयर मे बी सर्टेन थिंग्स. यस, इट इज पॉसिबल. सो आई वेलकम ऑल द एनजीओज टू टेल मी इफ यू वॉन्ट टू प्रोटेस्ट. हैव अ पीसफुल प्रोटेस्ट. इट इज गारंटीड टू यू अंडर फंडामेंटल राइट्स. नो वरीज, बट डोंट बी वायलेंट. जरूरत ही नहीं है. इट्स अ डेमोक्रेसी. व्हाई यू नीड टू बी वायलेंट. सो द डे वी विल स्टार्ट हैविंग दिस टाइप ऑफ अंडरस्टैंडिंग, चीजें इंप्रूव करेंगी. And things have improved. Things have improved. Okay? Anyway, आगे बढ़ते हैं. So, we have learned till now natural rights. अब human rights की बात करते हैं sir. So, human rights majorly are such natural rights of human beings which ensure life continuity or life or sustainability of life with dignity. यहाँ बस एक आध शब्द और जुड़ जाएगा. कि जो मूल सम्मान है, नेसेसरी जो उसका सम्मान है, उसके साथ उसे जीने देना चाहिए. तो राइट टू एयर, फ्रेश एयर, यस, क्लीन एयर द पर्सन विल बी हैविंग. राइट टू क्लोथिंग ऑल्सो द पर्सन विल बी हैविंग, बिकॉज विदाउट क्लोथ्स लिविंग विल बी कंसिडर्ड एज अनडिग्निफाइड लिविंग. डिग्निटी है तो वो सम्मान चला जाएगा, इसलिए राइट टू क्लोथ्स भी होगा. दैट्स राइट. राइट टू फूड होगा. राइट टू पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर होगा. पीने योग्य पानी मिलना चाहिए. ह्यूमन राइट्स. ठीक है, तो ये ह्यूमन राइट्स जनरली किनके कॉन्टेक्स्ट में आएगा. कैप्टिव्स के कॉन्टेक्स्ट में. इन हूज बंदियों के कॉन्सेप्ट में. भाई जो बंधन में है उसी के ये अधिकार खत्म हो सकते हैं ना. सो इट विल कम इन देयर कॉन्टेक्स्ट. आइडियली विल कम इन देयर कॉन्टेक्स्ट. डिग्निटीफुल लिविंग की बात है, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लिविंग की बात है, कॉन्टिन्यूटी ऑफ लाइफ की बात है. ओके, व्हाई पॉल्यूशन ऑफ दिल्ली, स्पेशली दिल्ली, इट इज कंसिडर्ड एज गेस्ट चैम्बर इन 3 months, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, दिल्ली बिकम्स अ गेस्ट चैम्बर. ऑनेस्टली इट्स अ फैक्ट. सो यहाँ ह्यूमन राइट भी अटैच होता है. राइट टू लाइफ आर्टिकल 21 में भी चला जाता है. सो ह्यूमन राइट एंड आर्टिकल 21 आर द सेम. इसीलिए आर्टिकल 21 में सुप्रीम कोर्ट फाइंड्स इट वेरी इजी टू इनकॉर्पोरेट एनीथिंग एसोसिएटेड विद ह्यूमन लाइफ अंडर आर्टिकल 21. राइट टू प्राइवेसी, आप कहेंगे ओहो डिग्निटीफुल लिविंग, हो गया आसान. भाई व्हाई राइट टू प्राइवेसी? बिकॉज इट इज एन एसेंशियल एस्पेक्ट ऑफ डिग्निफाइड लिविंग. करेक्ट. दैट्स व्हाई what should be known to you or you want, only those should be knowing, should not be made public. ये right to privacy में आ जाएगा. Correct. अब इसमें IT laws सारे blah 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 that we can write. Concept समझ में आना चाहिए कि अच्छा सर इसलिए right to privacy किस में गया. Article 19(1)A में नहीं गया, rather किधर गया. नहीं तो right to privacy हम right to information के साथ भी जोड़ सकते थे. That your information should not be given to someone else. No, we took it to life. Jada easy hai. Reasonable bhi hai. More reasonable. Why? It is directly emanating from the thesis of human rights. Ye second category ho gayi. Understanding? Human rights and natural rights almost the same. But only thing is human rights ab. नेचुरल राइट्स ज्यादा बड़ा होगा बेटा. इफ आई सी सुपर सेट होगा. नेचुरल राइट विल बी सुपर सेट एंड ह्यूमन राइट्स विल ओनली बी अ सबसेट ऑफ इट विच विल हैव सच राइट्स एसोसिएटेड फॉर. तो नेचुरल राइट का नेचर होगा ह्यूमन राइट्स में. इफ आई आस्क यू इन प्री 100% होना ही होना है बिकॉज इट इज अ सबसेट ऑफ दैट सुपर सेट ओनली. तो जो उसकी नेचर थी वो तो रहेंगी ही रहेंगी. बट इफ आई हैव क्रिएटेड अ सबसेट इट मे बी फॉर अ स्पेसिफिक सेट ऑफ पॉपुलेशन. करेक्ट. एनी डाउट्स इन इट? तो
ये ह्यूमन राइट्स हमें समझ में आ गया। तो कौन कौन से खास वर्ड थे, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ ये उनके लिए भी जाएगी बेटा, जानवरों के लिए भी, कॉन्टिन्यूटी ऑफ लाइफ उनके लिए भी जाएगी, डिग्निटी डिग्निफाइड लिविंग ये हम लोगों में चली जाएगी, चॉइस ऑफ फूड दोनों में जाएगा। तो ये सब बड़े आसान हैं। इफ आई आस्क यू चॉइस ऑफ फूड विल बी कमिंग इन विच पर्टिकुलर आर्टिकल राइट टू लाइफ, व्हाई एसोसिएटेड विद ह्यूमन राइट, ओके। आप एक जगह खुली जगह बेटा, यू कीप लॉयंस, ओके टाइगर्स, और वहां पे बढ़िया बढ़िया फ्रूट्स के ट्री लगा दीजिए कि देखो यू शुड बी वेजिटेरियन, गलत बात है तुम्हारी, चलो बिगड़ गए थे तुम अब खाओ, एप्पल खाया करो, इसमें से ले लो, कुछ नीचे भी हम लगा दे रहे हैं वाटर मेलन्स एंड ऑल दैट, इन्हें खाओ यार इतना सारा है। सो विल इट बी फेयर? नो, रबिश। वट नेचुरली दे वॉन्ट टू हैव एंड इट शुड बी अ चॉइस गिवन टू देम, इट शुड बी अ चॉइस गिवन टू देम। ऑफकोर्स वी विल प्रोटेक्ट ह्यूमंस फ्रॉम देम, वी विल प्रोटेक्ट ह्यूमंस फ्रॉम देम, बट जनरली वी शुड नॉट किल देम, ओके, बिकॉज इट वॉज नॉट अ डेलिबरेट अटेम्प्ट। आपको बचना है किसी लेपर्ड से, लेपर्ड को आपसे नहीं बचना है, एंड यू हैव नो राइट टू किल दैट लेपर्ड। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, इन्फॉर्म फॉरेस्ट ऑफिसर्स, केवल उस एनकाउंटर में जब वो अटैक आप पे कर रहा था और उस समय वो मर गया तब आप फ्री हो गए, नहीं तो जेल चले जाओगे सर। और लाइफ फर तक है, लाइफ इंप्रिजनमेंट भी होता है। यस, केवल वही इंसिडेंट है, अगर आप ऊपर थे छत पे और नीचे लेपर्ड और आपने गोली मार दी तो चलो अंदर, आपको ये प्रूव करना पड़ेगा जी ऊपर आ गया था, अब नीचे गिर पड़ा है गोली मार के। हाँ जी, तो ह्यूमन क्यों घूम रहा था वहां पे? लेपर्ड को जेल नहीं होगी क्योंकि आप फूड बन जाओगे लेपर्ड के एनीवे। जोक्स अपार्ट, बाहर आइए इस चीज से, तो आपको ये समझाने की कोशिश क्या कर रहा हूं, नेट आई अंडरस्टैंड द इमोशंस बट आई एम बाउंड बाई लॉ, वॉट आई विल टीच यू एज पर द लॉ ओनली, ओके। इन एन एनकाउंटर वेयर द एनिमल इज डायरेक्टली अटैकिंग यू, ओके, और योर चिल्ड्रेन और समवन, इन दैट एनकाउंटर दैट लाइफ सेविंग लाइफ वॉज नॉट पॉसिबल विदाउट हिटिंग ऑन दैट, देन इट इज अलाउड, अदरवाइज नॉट। और उसमें भी इन्वेस्टिगेशन होगा, बहुत कुछ होता है। अब वो डिफरेंट है, उसको देना, गाय को नहीं देना पड़ेगा, हाँ वो तो दैट इज करेक्ट, हाँ दैट इज डोमेस्टिक है तो वो डॉग के साथ भी रहता है, यू नीड टू हैव सर्टिफिकेट्स, लॉट ऑफ थिंग्स नाउ डेज आर देयर, हैं जी, हाँ राइट टू फूड और राइट टू चॉइस ऑफ फूड, ये मैं किस वजह से पढ़ा रहा हूँ आप समझ रहे हो कि स्लॉटर ऑफ एनिमल्स कैन बी बैंड ड्यूरिंग सर्टेन डेज, अगर इस पर कोई क्वेश्चन या डिबेट होती है तो हैंडल कीजिएगा। हारमनी इज इम्पॉर्टेंट, शुड नॉट डिस्टर्ब द सेंटिमेंट्स ऑफ एनीवन, बट एट द सेम टाइम माई राइट टू लाइफ इन टर्म्स ऑफ राइट टू फूड एंड फूड ऑफ माई चॉइस इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट, करेक्ट, सब लाइफ में जाएंगे, चॉइस वाले जितने भी होंगे सब लाइफ में चले जाएंगे। हंड्रेड परसेंट, बिना खाए आप मर जाते हैं ना, इसलिए ह्यूमन राइट्स को केवल ह्यूमंस के लिए हैं, सारे हैं,
जो भी नेचुरल राइट थे बस ह्यूमन में थोड़े से और हो जाएंगे कि डिग्निटी फुल लिविंग, कपड़े भी देने जरूरी हैं। अगर कोई आपकी जेल में भी है स्टिल यू कैन नॉट कीप दैट पर्सन विदाउट क्लोथ्स, स्काई क्लैड नहीं रख सकते हैं, यू कैन नॉट कीप दैट पर्सन स्काई क्लैड। क्या हो बेटा? टॉर्चर क्या लीगल है? इज टॉर्चर लीगल? इज लीगल? नो, देन इलीगल की तो हम बात ही नहीं कर रहे हैं, वी आर ओनली टॉकिंग ऑफ व्हाट इज लीगल। इलीगली तो कुछ भी कर दीजिए। खाना कहाँ, अभी सुबह का टाइम भी तो, अभी तो सुबह है, खाने में बड़ा इंटरेस्ट हो गया सबका। क्यों बंद करना है नॉनवेज? कम ऑन, व्हाट आर यू टॉकिंग? यू आर अप्लाइंग फॉर सिविल सर्विसेज, व्हाट इज दिस यार? आप और मैं नहीं खाते, इसका मतलब ये खराब चीज है। क्यों नहीं खराब? इट्स बाय हैबिट, इट्स गुड, व्हाट्स रॉन्ग इन इट? आप दूसरी चीज खाते हो, कोई दूसरा भी खा लेता है, हाउ डज इट मैटर? ऑल आर गुड पीपल, नो वन इज बैड। प्लीज, यू आर अप्लाइंग फॉर सिविल सर्विसेज, यू आर स्टडीइंग कॉन्स्टिट्यूशन, कानून पढ़ रहे हो यार, हाउ कैन यू टॉक लाइक दिस कि सर हमें बंद करना है? क्यों बंद करना है भाई? तुम कौन? व्हाई यू वांट टू चेक द फूडिंग हैबिट्स ऑफ पीपल? सर, थिंक ऑफ अ सिचुएशन, इफ एवरीवन बिकम्स वेजिटेरियन, दिस अर्थ विल नॉट बी एबल टू सप्लाई सफिशिएंट फूड एंड द कॉस्ट ऑफ आइटम्स विल बी टू हाई, विच यू शुड बी थैंकफुल दैट मेजॉरिटी ऑफ द पॉपुलेशन इज नॉन वेज। इफ ऑन दिस प्लैनेट एवरीवन बिकम्स वेजिटेरियन, दे विल बी अ वॉर फॉर फूड आइटम्स। व्हाई? बिकॉज लाइफ का बर्थ ज्यादा आसान है, वो दूसरा बायोलॉजिकल प्रोसेस है, इजी है। और ये जो नेचुरल आप कहते हैं, जो हम लोग का, ये बहुत डिफिकल्ट है। इसके लिए लैंड चाहिए, आपको लैंड ही एक्वायर करनी पड़ेगी, फिर उसके बिना खाना कैसे लाओगे? ओके, सो यू नीड टू अंडरस्टैंड बायोलॉजी, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, असेक्सुअल रिप्रोडक्शन। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन विल नॉट रिक्वायर मेनी अदर कंडीशंस टू बी फुलफिल्ड, उसमें बहुत कम कंडीशंस लगती हैं, इसमें तो बहुत सारी लग जाएंगी। तो प्लीज, व्हेन वी आर टॉकिंग लॉ, यू मे बी अ वेजिटेरियन, आई एम ऑल्सो अ स्ट्रिक्ट वेजिटेरियन, एंड इवन इन बोर्डू आई लिव्ड वेजिटेरियन, बट इट इज अ चॉइस, माई फ्रेंड्स वर हैविंग इट, हाउ इज इट रॉन्ग? ओनली थिंग इज, बचपन से नहीं खाया तो ठीक है, यू हैव नॉट डेवलप्ड टेस्ट, खराब कुछ नहीं है, इट्स ओके, इट्स ओके। सो प्लीज, जब आप एडमिनिस्ट्रेटर की तरह बात करें तो सोच कर बात करिए, सबके ही राइट है ना भाई, आप ही का राइट थोड़ी है, राइट्स आर ऑफ एवरीवन। ओके, एनीवे, चलिए, तुम कौन सा एजेंडा लेके निकल पड़े हो सबको वेजिटेरियन बनाने का? हाँ जी, जाहिर बात है सर, क्योंकि लाइफ आपकी, हमने कहा ना बेटा पॉल्यूशन, बिल्कुल ठीक बात है, एनीथिंग व्हाट विल अफेक्ट, मैंने आपको, प्लीज लिसन केयरफुली, सारे सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट भी समझ में आएंगे, तीन वर्ड्स बोले थे बेटा मैंने, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ, कॉन्टिन्यूटी ऑफ लाइफ, और ह्यूमन बींग्स के लिए कौन सा एक और शब्द बोला? डिग्निटी फुल लाइफ। ठीक है, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ आई सेड इवन इज वैलिड फॉर एनी वन दैट इज लाइफ, हैविंग लाइफ। ओके, कॉन्टिन्यूटी ऑफ लाइफ इज ऑल्सो फॉर एनी वन एंड एवरी वन। सस्टेनेबिलिटी डेली बेसिस पे होती है, क्वांटिटी जनरली लॉन्गर पीरियड में लेते हैं। सो इट मींस, आप अगर कहें कि जी एक ट्री है, आपने उसे काटा नहीं लेकिन पूरा सीमेंटेड कर दिया, तो उसकी सस्टेनेबिलिटी पे फर्क आ जाएगा। मैं आपका चालान कर दूंगा 50,000 रुपये का, ठीक है, पहले 5,000, दूसरे 50,000, तब भी आपने नहीं किया तो 5 साल के लिए जेल में भेज दूंगा। व्हाई? सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ ऑफ दैट ट्री इज अफेक्टेड। तो आप उसके आसपास कंक्रीट नहीं कर सकते 4x4 फीट, पहले 4x4 मीटर था, अब शायद कुछ स्टेट्स में 8x8 फीट है, कहीं पे 4x4 भी अप्रूव किया है, वो उतनी जगह आपको छोड़नी पड़ेगी, सो दैट द रूट्स ऑफ द ट्री कैन ब्रीथ थ्रू द पोरस सॉयल
एंड ऑल्सो वाटर एंड अदर थिंग्स कैन गो. डेली की सस्टेनेबिलिटी इफेक्ट हो रही है ना, दैट्स वाई यू कैन नॉट. सिमिलरली कोई व्यक्ति जेल में है और उसे कहा जाए खाना दो दिन में एक बार मिलेगा, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ इज थ्रेट. पिटीशन लगेगी कोर्ट में, वो कहेंगे नहीं भैया दिन में दो बार दो. न्यूट्रिशन एक्सपर्ट को बुलाया जाएगा दैट सर हाउ मेनी टाइम फूड शुड बी गिवन, वो कह देगा जी दो बार नाश्ता, दो बार मेन खाना होना चाहिए. तो चाहे वो कैदी हो चाहे कोई भी हो, देना पड़ेगा आपको. यू विल हैव टू गिव, कोर्ट्स विल प्रोवाइड इट. यू कैन नॉट कीप बिकॉज व्हाट इज गेटिंग अफेक्टेड, सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ दैट इज गेटिंग अफेक्टेड, राइट सर. चलिए, सो नाउ वी आर क्लियर विद नेचुरल राइट्स एंड द थीसिस ऑफ ह्यूमन राइट्स. एनी डाउट्स? अब सर हम दूसरे तरह के क्लासिफिकेशन में चलते हैं. वेयर यूपीएससी समटाइम्स आस्क यू इज इट अ फंडामेंटल राइट. ओके, फंडामेंटल राइट मीन्स दे नीड टू बी इन पार्ट थ्री स्पेशली ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. देयर मे बी सर्टेन थिंग्स इन द कॉन्स्टिट्यूशन विच आर नॉट इन पार्ट थ्री बट आर इन द कॉन्स्टिट्यूशन, दे विल बिकम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट बट नॉट अ फंडामेंटल राइट. ठीक है, जैसे राइट टू वोट हो गया, राइट टू प्रॉपर्टी 300A में चला गया, 300A. ओके, दे विल बिकम कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स बट नॉट फंडामेंटल राइट्स. ठीक है बेटा, सो व्हेन आई से दैट ऑल फंडामेंटल राइट्स आर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स, इज इट ट्रू? करेक्ट, बिकॉज दे आर पार्ट थर्ड इज नथिंग बट अ पार्ट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ओनली. बट ऑल कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स आर नॉट फंडामेंटल राइट्स, ये वैलिड है, दिस इज करेक्ट. Because there are anything which will be outside part 3 but will be in the constitution will be a constitutional right. Inke alawa bhi kuch rights ho sakte hai, as we were talking, which are established by law. Certain things which people get, which are given to them as per the law, ye kehlayenge beta statutory rights or legal rights. These will be considered as स्टेचुटरी राइट्स और लीगल राइट्स. ठीक है, सो एक क्लासिफिकेशन सबसे पहले पढ़ा हमने क्या, नेचुरल राइट एंड ह्यूमन राइट. अब हम आगे बढ़ गए, सो इट इज नॉट कंटिन्यूटी ऑफ देम, वो तो एक बात हो गई. नाउ वी आर सीइंग अदर क्लासिफिकेशन एंड इन द अदर क्लासिफिकेशन वी आर सीइंग दैट राइट्स में बी क्लासिफाइड एज फंडामेंटल राइट्स, कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स एंड स्टेचुटरी और लीगल राइट्स. ठीक है, लीगल राइट्स. सो लीगल राइट्स आर एस्टेब्लिश बाय द वर्च्यू ऑफ अ लॉ, दे आर एस्टेब्लिश बाय अ वर्च्यू ऑफ अ लॉ. ओके, लाइक वी वर टॉकिंग बेटा कंपनसेशन अ स्पाउस कैन हैव, तो ये किसी लॉ से आएगा निकलकर, इट विल बी एज पर द लॉ. ठीक है, जैसे ऐसे आगे बढ़ेंगे शाहबानो केस की हम बात करेंगे, वी विल बी टॉकिंग. सो अंडर हिंदू मैरिज एक्ट और स्पेशल मैरिज एक्ट प्रोविजन्स वर ऑलरेडी देयर दैट इन केस ऑफ एनी सेपरेशन और एस्ट्रेंज्ड लिविंग. सेपरेशन डिवोर्स होना भी जरूरी नहीं है, अगर एस्ट्रेंज्ड हैं, अलग अलग रह रहे हैं, तब भी द पर्सन दैट इज जनरली वहाँ पे प्रोटेक्शन विमेन के लिए है, कैन डिमांड फॉर कॉम्पनसेशन, क्योंकि सस्टेनेबिलिटी ऑफ लाइफ इफेक्ट हो सकती है. What can be affected? Sustainability of life, continuity of life, dignified life. Okay? Let's come to Shahbano case for a minute. What was so special in this Shahbano case? I'm not talking of Shaira Bano. Wo to abhi recent hai. Shahbano. I am in 1980s, Rajiv Gandhi government. Tab ki baat kar raha hu. 1987. What is so special in it? The thing is, a Muslim woman was divorced. An elderly Muslim woman or later age Muslim woman was divorced by her husband. And under the Islamic law that we are having code of 1937 valid, the issue is that the wife can have compensation maximum for 3 months after divorce. After that there is no provision for compensation. The case was considered as a fit case for apex court to give views on it, okay, because most of, let it be Buddhists, let it be Jains, they all are covered under the Hindu Marriage Act, usse cover ho jate hain sab,
all of them get the benefit. Okay, it is extended even to Christians. Muslims were not included. So it was a challenging thing. Supreme Court ne simple litmus test lagaya ki theek hai, you follow your religion, you have all the right, but it cannot be against sustainability, it cannot be against continuity, and it cannot be against dignified life. So agar usko teen hi mahine milega and she is not having any other option, source of income, तो डिग्निफाइड लाइफ खत्म हो जाएगी सर, भीख मांगनी पड़ेगी, यू हैव टू बिकम अ बेगर, सो विच वी कैन नॉट अलाउ इन द कोर्ट ऑफ लॉ. सो दे सेड नथिंग डूइंग, द प्रोविजंस आर इफेक्टिंग व्हाट, राइट टू लाइफ, एंड दे पास्ड अ लॉ, पास्ड एन एक्ट, नॉट एक्ट, नॉट लॉ, पास्ड अ जजमेंट which was considered to be now the law, but Rajiv Gandhi government made an amendment to it by providing an exception. That is different. Hum kisi ko criticism nahi kar rahe, hum samajh rahe hain. Hum to teen word exam ke liye samajh ke rakh le rahe hain taki bhool na jaye ki whenever anything will happen, sustainability of life, continuity of life, aur human beings hain to dignity full life, ye rahengi hi rahengi. Theek hai, choice sustainability mein bhi aata hai, डिग्निटी में भी आता है. ओके, सो राइट टू मैरी बाय वन्स ओन चॉइस विल बिकम द पार्ट ऑफ विच, राइट, राइट टू लाइफ, ह्यूमन राइट का एस्पेक्ट बन जाएगा. तो सर, जेल में जो कैदी है, क्या उसकी शादी हो सकती है, कराई जा सकती है? कर सकते हैं, कोर्ट्स के नला बिल्कुल कर सकते हैं. व्हाई? अ ह्यूमन राइट इज गेटिंग वायलेटेड, अ ह्यूमन राइट इज getting violated, and it is possible. Yes. समझने की कोशिश ये कीजिए कि ये कहाँ से इमानेट हो रहे हैं. आपके प्री में या मेंस में अगर कुछ आएगा तो आपको सोर्स पता होगी तो बेटा आसानी से लिख लोगे, नहीं तो आप एक्ट ढूंढने लग जाओगे. स्पेशली वॉट वर द प्रोविजन ऑफ दैट एक्ट, जरूरत ही नहीं है. दैट इज वॉट आई वॉन्ट टू टेल यू. इफ यू हैव फंडास क्लियर, बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर, यू आर नो मोर अ स्लेव ऑफ एनीथिंग. फिर आप अपने आप लिख सकते हो, एंड दैट विल बी वैलिड, दैट विल बी वैलिड. ओके, तो आपको अब यह भी समझ में आ जाएगा कि जहां पे विमेन की डेफिनेशन थी, मेन को कैसे कंपनसेशन दे दिया बॉम्बे ने. सस्टेनेबिलिटी, डिग्निफाइड, कॉन्टिन्यूटी, कि भाई जब तक हस्बैंड वाइफ हो तो एट पार दिखना चाहिए. फैमिली यूनिट तो उसका थोड़ी स्टेटस अलग अलग हो सकता है. हाउ इट कैन बी डिफरेंट? नो, नथिंग डूइंग. It's not possible. Yes, please. Rights of others. जिसने पैसा लगाया उसका भी तो जीवन है, वो फांसी पे लटक जाएगा, क्या करेंगे? आपने पकड़ के एक आदमी को बंद कर दिया, अगले आदमी ने 800 करोड़ रुपए प्रोजेक्ट में लगा रखे हैं, एंड द क्राइम इज नॉट दैट हीनियस, और हमें यह भी मालूम है कि ये भागेगा नहीं. सो वी कैन आस्क कि अपना पासपोर्ट वगैरह जमा कराइए, और अगर आधी शूटिंग बाहर हुई है, अब्रॉड, सो वी कैन इवन ग्रांट परमिशन टू ट्रेवल अब्रॉड. उसकी फिर हम प्रॉपर्टी वगैरह देख लेंगे, इसकी कितनी प्रॉपर्टी यहां पे है. And if someone becomes surety, तो कहेंगे ठीक है, बाहर भी ले जाओ, दे दो पासपोर्ट, but return back in this much time and surrender, बिल्कुल कर सकते हैं. Justice, law, constitutional rights, ये एक बहुत बड़ी बिटा premise है, very comprehensive premise, and the idea is to give justice to everyone. Because of one person, others should not face injustice. That is also an important thing. Okay? Abhi bahut jaldi, abhi nahi aaya hai, but very soon a law will come that these media people start showing the entire family and everyone. No. Jiski mistake hai, wahin tak hai. How can you arrest parents? And how media can become suddenly
सुपर इंटेलेक्चुअल सेइंग ऐसे माँ बाप, कम ऑन, तुम्हारे कैसे थे? क्या बेवकूफी की बात है, दिस इज रबिश. फॉर समवन एल्स क्राइम, हाउ अदर्स कैन बी एक्चुअली क्रिएटेड एज अ विक्टिम, उन्हें काहे को आप बना देते हो? हैं जी, दैट इज व्हाट आई एम सेइंग. वेरी सून अ लॉ शैल बी देयर. मीडिया का मतलब ये नहीं है यू विल टार्निश माय इमेज एंड मीडिया ट्रायल स्टार्ट्स. आप वहीं तक की बात कीजिए. आई एम टॉकिंग ऑफ पुणे केस. ओके, ठीक है, उस बच्चे की 100% मिस्टेक है बिल्कुल, एंड ही वॉज ग्रांटेड बेल, वो भी गलत था. आप बिल्कुल कहिए कि यार ये बात नहीं है कि ऐसे वैसे के लिए, आप लॉ में करते देन इट वॉज ओके. आप तो पूरी फैमिली के पीछे पड़ गए. हाउ इज इट पॉसिबल? अब बाद में सब कुछ ठीक निकला तब क्या होगा? देन वेयर मिस्टर सुधीर चौधरी विल गो? लॉ नहीं है ना अभी. नो, आई लाइक हिज शोज. इफ यू से ही स्पीक्स वेरी वेल, आई अप्रिशिएट हिम, बट द थिंग इज वी टॉक ऑफ लॉ ऑल्सो, आई टीच कॉन्स्टिट्यूशन ऑल्सो. यू हैव टू एंश्योर राइट्स ऑफ एवरी वन. ओके, और आप नहीं ले सकते ये राइट टू रेपुटेशन. किस में जाएगा? फास्ट. राइट टू लाइफ, डिग्निटी, वेरी गुड. अब राइट टू रेपुटेशन आप समझ गए किधर जाना है, उधर जाना है, तो आप उस ब्लॉक में खींच के ले जाएंगे. दिस इज अंडरस्टैंडिंग आई एक्सपेक्ट फ्रॉम यू. चलिए आगे बढ़ते हैं. तो हम बेटा फंडामेंटल राइट्स कौन से राइट्स होंगे? सच राइट्स विच आर स्पेसिफिकली इनकॉर्पोरेटेड इन द चैप्टर विद द हेडिंग फंडामेंटल राइट्स. वॉट इज द डिफरेंस बिटवीन अ फंडामेंटल राइट एंड अदर कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स? जनरली फॉर फंडामेंटल राइट्स restrictions will be on the government, that they cannot take them away, abrogate them, abridge them, okay, they away from you, snatch away from you by a simple law, any law, because article 13 is saying that any law which abrogates or tends to take away these rights which are mentioned in this part will be considered void. void. language technical to nahi ho rahi hai, थोड़ा सा बोलनी पड़ेगी क्योंकि लिखाऊंगा भी यही, क्योंकि यही आपको एग्जाम में लिख के आनी है. बाकी पूछ लीजिए मुझसे, समझ लीजिए, कोई इशू नहीं है. ठीक है, तो अब बाकी जो कॉन्स्टिट्यूशन होगा वहाँ क्या है, इतना स्ट्रिक्ट नहीं है. यहाँ तो पूरी आपको प्रोटेक्शन बाउंड्री दे दी, चेन लगा दी, इधर नहीं घुसोगे, यू विल नॉट एंटर हियर. आओगे तो परमिशन लेके आओगे आर्टिकल 368 की, अदरवाइज नहीं आ सकते इस एरिया में. ठीक है, चेन्ड एरिया है. That state cannot enter into it. Article 300A, Article 325, वहां पर क्या है? I have given you entitlement to property, to vote, but Parliament can make laws. तो वहां ये वाली शर्त नहीं लगेगी, any law will become void. नहीं, ऐसा नहीं लगेगा. वहां यह है कि you can go two courts and say that this is my right, but courts will say, see, your state can make laws, parliament can make laws, kanun ban sakte, but here it will not be possible. Here in this case it will not be possible. To samajh mein aaya? Ab legal right pe chale jate hain. A constitutional right, if I make a change in the constitution, if I make in the change in the constitution requires an amendment. If I make a change to fundamental right, will also have to go through the test of doctrine of basic structure. But a legal right, if I want to change, I simply can take back a law anytime. Simple majority. So difference beta kis cheez ka hai? Majority ka. Theek hai? Constitutional rights protected by Article 368 special majority. Fundamental rights protected by 368 special majority. Also, Supreme Court Article 32, High Courts Article 226 and the Doctrine of Basic Structure. वहाँ चार पहरेदार बैठे हुए हैं. If I say, कौन से चार पहरेदार हैं? Which are the रक्षक्स of fundamental rights? Constitution itself? Constitution? नहीं, judiciary किस किस के रास्ते से, है ना?
तो व्हाट आर दोस? तो सबसे पहले तो ये कि आर्टिकल 13 एनी लॉ विल बिकम वायलेटेड, केवल 368 के थ्रू आ सकते हो. दैट टू यू आर अलाउड टू एंटर पोस्ट 24th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एंड केशवानंद भारती व्हेन दे सेड ओके यू कैन हैव द राइट टू इवन अमेंड द कॉन्स्टिट्यूशन बट सच एन अमेंडमेंट शैल नॉट बी टेकिंग द बेसिक स्ट्रक्चर अवे. ओके, तो केशवानंद भारती से आपने 24th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट को ओके तो कर दिया बट विद द क्या कि मैं एक पहरेदार बिठा रहा हूं. अब वो पहरेदार क्या है? बेसिक स्ट्रक्चर. तो कौन कौन से पहरेदार हो गए? अ कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट इज रिक्वायर्ड. सेकंड, इट शुड बी आल्सो क्लियर विद द थीसिस ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर. आर्टिकल 32 में स्पेशल इंटरवेंशन बाई सुप्रीम कोर्ट इज पॉसिबल. एनी पर्सन कैन मूव टू डायरेक्टली टू सुप्रीम कोर्ट इन केस ऑफ पार्ट 3. बहुत बड़ी बात है. आप SLP लगा सकते हैं, लीव पिटीशन मांग सकते हैं स्ट्रेट अवे. ओके, थ्रू हैबियस कॉर्पस. कहेंगे आदमी लाओ सामने एंड वी विल चेक इट. अब उसके केस में भी जो पुणे टीनेजर था उसके केस में भी उसकी मौसी ने शायद या बुआ ने somebody आई थिंक हैबियस कॉर्पस ही तो लगाया बॉम्बे हाई कोर्ट में कि इल्लीगल कन्फाइनमेंट है. एज इज लेस देन 18 ईयर्स, ये प्रूफ से. ओके, और मोटर व्हीकल एक्ट में मैक्सिमम ये पनिशमेंट है और अगर पनिशमेंट उससे कम होता है तो कन्फाइन करने की जरूरत नहीं है. कन्फाइन क्यों कर रखा है? जस्ट बिकॉज मीडिया इज शाउटिंग. मुंबई हाईकोर्ट सेड सॉरी, वी कैन नॉट अलाउ कंगारू कोर्ट्स, रिलीज्ड. करेक्ट, वही टीनेजर जिसे रावण बना दिया था मीडिया ने कि देश का नया रावण है ये. ओके, हाईकोर्ट ने छोड़ दिया कि रबिश, उसको नहीं कवर किया. फिर बाद में किसी भी चैनल ने दिखाते दोबारा ब्लैक एंड व्हाइट में, कोर्ट उठा के भेज देता जेल, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट में. दिखाओ, करो हिम्मत. दैट्स व्हाई आई एम सेइंग आई माई सेल्फ अप्रिशिएट सुधीर चौधरी बट ही वॉज रॉन्ग. कानून तो पढ़ ले भाई पूरा. एज थोड़ी बढ़ा दोगे तुम्हारे गुस्से से जस्ट बिकॉज ही इज रिच. बीइंग रिच इज नाउ डेज अ क्राइम इन इंडिया. इफ यू आर रिच एंड बाई चांस समथिंग हैपेंस बाय यू और सम ऑफ योर रिलेटिव, कोई चांस ही नहीं है. तो ये तो कंगारू कोर्ट्स वाली बात हो गई. एवरीवन स्टार्ट शाउटिंग फॉर योर हेड, इट इज रॉन्ग, लॉ इज लॉ. तो कौन सी रिट लगी बेटा? हैबियस कॉर्पस, इलीगल कन्फाइनमेंट में लगती है. दैट पुणे पुलिस इज ट्राइंग टू अननेसेसरी पुट मोर एंड मोर सेक्शंस जस्ट टू प्लीज द क्राउड विच इज नॉट लॉ. एंड मुंबई हाईकोर्ट सेड यस, एब्सोल्यूटली राइट, इट इज एब्सर्ड. लोकल चिन्हालय लगे 302 लगा दो, लगा दोगे. व्हाट इज दिस रविश? It is an accident, means an accident. Unfortunate, that's all. Accident to accident ही होगा, punishment जरूर मिलेगा. But what is? Prove होगा तो जितने महीने की जेल होगी उतनी जरूर होगी इसको, इस बच्चे को भी होगी, कोई doubt नहीं है इसमें. लेकिन क्योंकि section उतनी ही तक कहता है तो till the time he is finally convicted, he has all the right to be given bail on immediate basis. तो जिस जुवेनाइल कोर्ट ने उसको बेल दी थी ऐसे लिखवा के, वो उन्होंने गलती करनी चाहिए थी. उन्हें सिर्फ मेंशन क्या करना चाहिए था कि एज पर द प्रोविजन, दो इट इज ग्रेव दैट इट इज ऑफ ग्रेव नेचर बट बिकॉज द सेक्शंस आर अलाउइंग दीज थिंग्स ओनली, दैट इज वाई दिस टीनेजर इज ग्रांटेड बेल. कुछ भी नहीं होता, लॉ तो लॉ है. फिर पब्लिक सिर्फ ये चिल्ला सकते थे कि कानून बदलिए. दैट्स राइट, और तो कुछ नहीं हो सकता था ना. यहां तो आपने पूरा घर पकड़ लिया. हाउ कैन यू से ब्राइब वॉज गिवन? हु आर यू? यहां बैठ के दिल्ली में बता रहे हैं ब्राइब की गई थी रादर इन नोएडा. हाउ कैन यू से? एनीवे, दिस इज आई एम ऑन मीडिया एंड एवरीवन विल बी सीइंग इट. बट व्हाट आई एम टॉकिंग इज लॉ. And I appreciate
all, everyone, but I appreciate law and judiciary above everything, because they really protect everyone. मैं भी बेटा आपसे नाराज हो सकता हूँ, तो आपके अगेंस्ट कुछ भी बोलने लग जाऊँ, एंड बिकॉज इफ आई हैव हैंडल अ सोशल हैंडल और सम, सो आई शुड नॉट डू इट अगेंस्ट यू, पर्सनल नहीं होना है. आई कैन ओनली टॉक इट एज अ प्रॉब्लम, आई कैन ओनली टॉक इट एज अ प्रॉब्लम. हाँ, अगर आपके पास कानून है कि टीनेजर के लिए, जैसे इन्होंने बताया गाय ने मार दिया, तो उसके ऊपर उसके जो कस्टोडियन है यहाँ भी वही लॉ लगाइए. फादर को पनिश किया जा सकता है तो बिल्कुल उस सेक्शन में, बट ओनली लिमिटेड टू दैट सेक्शन, इससे कम नहीं, इससे ज़्यादा नहीं. थिंक ऑफ, अगर वो ट्रैक्टर चला रहा होता तब मार दिया होता, तब तो वो गरीब किसान होता कहते आप, तब भी क्या इतना ही लगना था. बट वहीं तक रहिए, अमीर गरीब डजेंट मैटर, कास्ट डजेंट मैटर, वॉट लॉ वुड हैव अप्लाइड टू दैट पर्सन, द सेम लॉ शैल अप्लाई टू दिस पर्सन ऑल्सो. ओके, सो वेन यू अंडरस्टैंड लीगल लॉ, लीगल थिंग्स, देन यू अंडरस्टैंड वॉट आर द क्लेम्स एंड वॉट विल बी सब्जेक्ट टू दीज थिंग्स. तो इसका मतलब जब हम आर्टिकल 20, 21, 22 पढ़ रहे होंगे, सो वी विल ऑल्सो नीड टू अंडरस्टैंड द थिंग्स ऑफ प्रोस्पेक्टिव बेसिस, रेट्रोस्पेक्टिव बेसिस. ओके, एक और बेसिस बेटा आती है, प्रोस्पेक्टिव माने आगामी आने वाले मामलों में, एंड रेट्रोस्पेक्टिव मीन्स पीछे से, कि कोई भी मामला पीछे गया उसमें भी लागू होगा. सो टू थिंग्स मोर, दीज आर लीगल टर्म्स बट दे आर इजी टू अंडरस्टैंड. प्रोस्पेक्टिव, ओके, क्या प्रोस्पेक्ट से कहते हैं ना, क्या प्रोस्पेक्ट है, तो प्रोस्पेक्ट हमेशा फ्यूचर के लिए यूज होता है. तो प्रोस्पेक्टिव विद इफेक्ट्स फ्रॉम नाउ ऑनवर्ड्स, ये प्रोस्पेक्टिव हो जाएगा. एंड रिट्रोस्पेक्टिव, रिट्रो पीछे से, सो रिट्रोस्पेक्टिव कैन टेक इट फ्रॉम एनी डेट वट एवर यू मे स्पेसिफाई फॉर. ठीक है, तो आर्टिकल 20 में बेटा एक क्लॉज है, बाद में सिखाऊंगा, जहां ये मैटर करता है कि क्रिमिनल लॉज कैन नॉट हैव रिट्रोस्पेक्टिव इफेक्ट. अ पर्सन कैन बी ट्राइड एंड कन्विक्टेड ओनली फॉर द लॉ ऑफ द टाइम व्हेन द एक्ट वॉज इन कमीशन. निर्भया केस, We came to see it in masses, की अगर हम बात करें तो in Nirbhaya case it was there. The one who was considered to be most violent because was, yes, a teenager, so was granted freedom after a very short period of time, while others were hanged till death. That's right. So in this case, Nirbhaya justice, if I say whether justice was really given, it is as per the law. Article 20 protects anything and everyone from any retrospective basis. Aapne baad mein kanoon badal diya, that heinous crimes, so anybody who is above 16 will also be considered as an adult. Ye aapne kanoon badal diya, you did it. Okay, but it cannot be retrospective. ये आर्टिकल 20 में हम आपसे पूछ लेंगे. देर आर अदर थिंग्स ऑल्सो इन आर्टिकल 20. सो दिस इज द सिग्निफिकेंस ऑफ नाउ यू आर एंटरिंग प्योर लॉ. सो फंडामेंटल राइट्स मींस वी विल बी डिस्कसिंग केसेस, सो यू नीड टू अंडरस्टैंड इट फ्रॉम द पर्सपेक्टिव ऑफ लॉ. ठीक है, गॉट इट टिल हियर? नाउ आई टीच यू जनरेशन ऑफ राइट्स. ये क्लियर हो गया? लिख लिया हमने सब? नहीं लिखे बेटा? कुछ ने लिख लिए, कुछ ने नहीं. आप वेट कर रहे हैं डिक्टेशन का? तो कहाँ तक लिखा है बताओ मुझे बेटा. कोई बात नहीं, मैं लिखा देता हूँ. टिल वेयर वी हैव रिटन, कुछ भी नहीं लिखा है क्या? नहीं, तो मुझे आपको अब इसे लिखाऊंगा कल. अभी मुझे वो, क्योंकि आज सोच के आया हूँ तो जरूर खत्म करके जाऊँगा, बिठाए रखूँगा. डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर कराने दो. ओके, क्योंकि इसके बाद मेरा फंडामेंटल राइट्स खुल जाएगा, बिल्कुल आसानी से मैं पढ़ा सकता हूँ. देखो दोस्तों, फॉर दिस डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर आई नीड टू टेल यू दैट इन फंडामेंटल राइट्स इन आर्टिकल 13 दे हैव पुट अ रेस्ट्रिक्शन ऑन द स्टेट.
that you cannot pass any orders or you cannot make any law which tend to abridge or take away the rights given in this chapter. Okay? They will be declared void just by the reason that they are inconsistent with the provisions of this part. Asan baat? Chunki isse asangat paye jayenge, so for that reason they will be declared rikt, void. Unhe khali mana jayega, means law is not existing at all. Okay? Now, we had Golaknath case. And then, in that case, Henry Golaknath and Vivian Golaknath, in that case, Supreme Court, by a majority of 6-5, said fundamental rights are sacrosanct, they cannot be amended. Kuch aisa jhagda chalega, theek hai? To phir aayega Keshavanand Bharati. Government will come out with 24th. So, Tom and Jerry ab shuru ho raha hai. Very interesting. Sarkar kuch kahegi, court kuch karega, sarkar phir kuch karegi. That is what we will play till Vaman Rao case. Okay? Initially, Shankari Prasad and Sajjan Kumar case, Tom or Jerry saath saath ja rahe hain. Cake ka piece hai, dono khane ja rahe hain. But suddenly from Golaknath, Tom and Jerry start having opposite stands. And then one will act, other will react, one will act, other will react. Reactions ka game hai. So very interesting. So what is doctrine of basic structure? Theek hai? This I am explaining to you. Doctrine of basic structure simply provides for an understanding that though Parliament has the right to amend the constitution and any part of the constitution. Parliament has a right to amend the constitution and any part of the constitution, but by any such amendment, it has no right to take away anything that can be considered basic structure. Okay? Sovereignty and unity of India, federal character of India. Understanding it? So, secular character of India. So, any such thing which is considered as the Mool Siddhant, rule of law, all that blah, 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 blah will come. So, everything that is they said that it you should not be going while making amendment, you need to ensure that you are progressive in nature. Iska test of regression or test of progression bhi karte hain. Law ki class nahi hai, isliye main thoda hi bataunga. Means it should not be a regressive measure. Agar progressive hai, toh hum allow karenge. Regressive nature hai, toh hum allow nahi karenge. Theek hai? Aap kahein ki hum ji aur adhikar dena chahte hain, toh hum dekhenge kaun se adhikar de rahe ho aap. Main allow kar dunga. I will allow you. But if any such thing will be affecting, it's of regressive nature or is affecting any other thing, main allow nahi karunga. I will not allow. To chaliye kahani shuru karte hain. The things start with First Amendment Act. Kahani shuru hoti hai First Amendment se. Government of India, that is Parliament, Union Parliament, came out with an amendment to the Constitution under Article 31. 31A and Article 31B. Kya kahani thi? What was the story? That Constitution has guaranteed under Article 31 right to property. Theek hai beta? Planning Commission March 1950 mein ban gaya. Kaise garibi hataye? Kya kare? To Planning Commission ke members ne Prime Minister ko bataya ki sir jo anyay hai wo is chakkar mein ho raha hai. That land is with selected few and they have huge pieces of land, huge size, and others are landless. So, abhi, because we do not have industries, we do not have any other thing, ye jo population hai, iska agar kuch primary mainstay ho sakta hai, to agriculture hi ho sakta hai.
जमीन इसके पास है नहीं तो एग्रीकल्चर करेगा कैसे? अब तो एक लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल क्वेश्चन उठ गया। टाइम बताते रहना मुझे, क्योंकि आपकी दूसरी क्लास शुरू होती है ना शायद 11 बजे से। ठीक है, नो वरीज। सो अब एक क्वेश्चन उठ गया, लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल, करेंगे कैसे? आर्टिकल 31 इज प्रोटेक्टिंग राइट टू प्रॉपर्टी, इट इज इम्पॉसिबल, हाउ कैन वी डू इट? लॉ बनाएंगे, आर्टिकल 32 में कोई भी जमींदार और एनी वन लैंडलॉर्ड विल रीच सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट और उड़ जाएगा, इट विल नॉट बी वैलिड। क्या रास्ता है कि सर कॉन्स्टिट्यूशन को अमेंड कर लेते हैं, और चूंकि ये फंडामेंटल राइट में है आर्टिकल 31, सो इफ आई हैव टू अमेंड, आई हैव टू अमेंड इन पार्ट 3 ओनली, नहीं तो कहीं और भी जोड़ सकता था मैं, आई हैव टू डू इट इन पार्ट 3 ओनली। तो बेटा आर्टिकल 31 ए लगा दिया, दैट एनी सच लॉ मेड बाय यूनियन और स्टेट लेजिस्लेचर्स विच टेंड टू टेक अवे द लैंड्स फ्रॉम जमींदार्स और सच एस्टेट्स हु हैव बीन होल्डिंग सच लैंड्स फॉर द पर्पज ऑफ रीडिस्ट्रीब्यूशन विल नॉट बी कंसिडर्ड एज वॉयलेशन ऑफ प्रोविजन्स ऑफ दिस पार्ट। ठीक है, हम संसद कानून बनाए या कोई राज्य की विधायिका बनाए, अगर उद्देश्य, इफ द ऑब्जेक्टिव इज टू टेक द लैंड, जमीन लेकर उसको सामाजिक आर्थिक न्याय के लिए लोगों में विभाजित कर देना है, बांट देना है, तो वो इस भाग का उल्लंघन नहीं कहलाएगा। लिख दिया साहब, ओके। साथ के साथ आर्टिकल 31 भी डाला, क्योंकि अभी नहीं कहलाएगा, आप ही ने तो कह दिया नहीं कहलाएगा, अब 31 भी डाला। 9 शेड्यूल, तब तक 8 शेड्यूल थे बेटा, इनिशियली इन द कॉन्स्टिट्यूशन 8 शेड्यूल्स वर देयर, बट विद दिस अमेंडमेंट 9 शेड्यूल वॉज एडेड। एंड वॉट इज 9 शेड्यूल? वहां पर लिख दिया, एनी लॉ दैट इज प्लेस्ड इन दिस शेड्यूल विल बी बियॉन्ड द स्क्रूटनी ऑफ जुडिशरी। ओके, कोई भी ऐसा लॉ, अब उन लॉज का नेचर क्या होगा, सोशियो इकोनॉमिक जस्टिस का होगा, वो एक अलग कहानी हो गई, राइट? अब बेटा बिहार ने एक लॉ पास किया सोशल इकोनॉमिक जस्टिस के लिए, लैंड रिफॉर्म्स के लिए, आइदर आई शुड से फॉर लैंड रिफॉर्म्स, दे पास्ड अ लॉ। शंकरी प्रसाद वॉज अ बिग जमींदार, उन्होंने कहा ये तो गलत है, आई एम अ जमींदार एंड सी दीज आर द पेपर्स ऑफ कॉन्टिन्यूटी विच आई एम हैविंग फॉर डिकेड्स, सो दिस इज माई लैंड अंडर आर्टिकल 32। द केस वेंट टू सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट ने कहा शंकरी प्रसाद साहब के वकील से कि देखो भाई ये तुम्हें जमीन मिली, द लैंड विच यू आर सेइंग क्लेमिंग इज ऑफ योर्स एक्चुअली इज नॉट योर्स, दिस लैंड यू गॉट राइट्स फ्रॉम ब्रिटिशर्स, तो जो तुम्हारी जमीन थी वो हम अब भी छोड़ देंगे, बट फॉर द लैंड विच यू गॉट राइट्स फ्रॉम द ब्रिटिशर्स फॉर द रीजंस ऑफ परमानेंट सेटलमेंट एटसेट्रा, वो तो आपकी जमीन है नहीं, दैट वॉज अ सॉर्ट ऑफ इनजस्टिस, सो दिस अमेंडमेंट एंड दिस लॉ दे आर वैलिड। सो सुप्रीम कोर्ट वेंट विथ द व्यू पॉइंट ऑफ द गवर्नमेंट ऑफ बिहार एज वेल एज ऑफ द सेंटर, उन्होंने कहा नहीं इनवैलिड नहीं है आर्टिकल 31A एंड 31B, इट इज वैलिड, एंड इफ यू आर सेइंग यू आर प्लीडिंग बिफोर अस कि तुम्हारी जमीन माई लैंड, दिस इज नॉट योर लैंड, इसका राइट वैसे भी तुम्हें किसी ने दिया था, तुम्हारी जो पीछे की जमीन थी वो तुम रख लो, बिहार गवर्नमेंट कैन नॉट टेक दैट लैंड, 10 एकड़ थी, 30 एकड़ थी, वॉट एवर लैंड योर लैंड वॉज देयर, वो तुम रखो, 30 एकर्स का जनरली रखते थे सीलिंग, तो 30-50 जो भी बिहार गवर्नमेंट ने 50 एकड़ उनको छोड़ रही थी, दैट यू कीप 50 एकर्स बट रिमेनिंग ऑफ योर लैंड वी विल टेक। सो सुप्रीम कोर्ट वेंट विथ होम द गवर्नमेंट, ओके। आफ्टर इट देन बिटा इन राजस्थान अनदर केस हैपेंड, व्हाट इज नोन एज सज्जन सिंह वर्सेस स्टेट ऑफ राजस्थान, इसमें भी सुप्रीम कोर्ट गवर्नमेंट के साथ गया, दैट यस दिस इज वैलिड
पार्ट 9 आर्टिकल 31 ए एंड 31 बी. सो प्लेसिंग सच अ लॉ इन 9th शेड्यूल इज वैलिड, इट कैन नॉट बी चैलेंज्ड. चलिए बात. अब पंजाब में मामला उठा. पंजाब गवर्नमेंट ने एक लॉ में, दो भाइयों की जमीन थी, ओके, हेनरी गोलकनाथ एंड विवियन गोलकनाथ, उनकी जमीन पे कुछ टिनेंट्स थे. उस जमीन को पंजाब गवर्नमेंट ने एक्विजिशन का नोटिस भेज दिया दैट 30 acres यू कैन कीप एंड रिमेनिंग लैंड, 500 एकड़ कुल लैंड थी, रिमेनिंग लैंड विल बी टेकन ओवर बाय द गवर्नमेंट एंड इट विल बी रीडिस्ट्रीब्यूटेड अंडर द हेडिंग ऑफ लैंड रिफॉर्म्स, राइट. तो लैंड रिफॉर्म्स में हम ये जमीन बांटेंगे लोगों में, भाई न्याय करना है हमें. दे वेंट टू सुप्रीम कोर्ट एंड दिस टाइम नाउ कोर्ट्स रिवर्स्ड देयर स्टैंड. उन्होंने कहा दीज आर ट्रांसेंडेंटल नेचर, फंडामेंटल राइट्स आर ऑफ ट्रांसेंडेंटल नेचर, सैक्रोसेंट, कैन नॉट बी अल्टर्ड, कैन नॉट बी चेंज्ड, राइट. एंड बाय 6-1 मेजॉरिटी नाउ द क्वेश्चन वॉज कि शुड इट बी प्रोस्पेक्टिव और शुड इट बी रेट्रोस्पेक्टिव. जजमेंट तो आ गया. अब दोबारा साहब पिटीशन लगी कि साहब आपने तो ये जजमेंट दे दिया, बड़ी दिक्कत हो जाएगी भाई. मैनी केसेस आर देयर, एक तो है नहीं, मैनी केसेस आर देयर वेयर लैंड हैज बीन टेकन. इनमें से तो एक आदमी आया ना, सो व्हाट विल हैपन ओवर द इयर्स. अब तो हम दोबारा जमीन बांट भी चुके हैं, वी हैव ऑलरेडी रिडिस्ट्रीब्यूटेड. सो डू यू वॉन्ट दैट वी टेक दैट लैंड बैक फ्रॉम द पीपल? देन कोर्ट सेड नो, इट विल बी नाउ ऑनवर्ड्स. प्रोस्पेक्टिव रूलिंग कहते हैं, इट विल बी नाउ ऑनवर्ड्स. और अब रास्ता खुल गया 24th कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट का. सो वी विल कंटिन्यू विद इट टुमारो. थैंक यू वेरी मच, गॉड ब्लेस यू ऑल, बाय बाय. तो केशवानंद भारती बहुत तेजी से मैं करना भी नहीं चाहता था, इसलिए छोड़ दिया अभी. दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. सो वी विल गो टू केरला एंड वी विल सी इन एडनीर मठ व्हाट इज हैपनिंग. देखेंगे किस आर्टिकल का केस है, ये भी पता होना चाहिए. लिसन, क्या थैंक यू बोल दिया क्या मैंने? ओके, फिर तो अब हवाई जहाज के दरवाजे खुल चुके हैं, जा सकते हैं अब. अब कोई नहीं रुकेगा भाई. बाय बाय. यस मिस, हाँ वो बता दिया, कल और सीख जाओगे ना. ठीक है, अभी क्या है, गोलकनाथ जहां तक पढ़ा है अभी तो इन एनी वे यू कैन नॉट डू इट. टुमारो वी विल अलाउ यू व्हेन वी विल गो थ्रू केशवानंद भारती.